So after 3 days of talking on sales and understanding how we all can actually add a little more flavor to whatever selling we are doing, today we are about to experience how we all have done sales in our life. Most of us have an experience of maybe 5 years, 10 years, or maybe more also. So with दैट द आइडिया इज कि हम लोग अपने अपने सेल्स के एक्सपीरियंस को आज अगर शेयर करेंगे तो द आइडिया इज हम लोग एक दूसरे से बहुत कुछ चीजें सीख पाएंगे. तो आई थिंक द वॉइस इज क्लियर एंड एवरीथिंग इज फाइन. यस, गुड. सो आज का सेशन शुरू करने से पहले एक छोटा सा 1 मिनट का एक वीडियो दिखाऊंगा मैं आपको. उसमें कुछ बच्चों के संग एक एक्सपेरिमेंट किया था एक बहुत बड़े यूनिवर्सिटी ने, और वो देख के हम लोगों को समझ में आएगा. गुड टू सी लॉट ऑफ पीपल फ्रॉम आवर वॉलेटिलिटी कोचेस. नाइस टू सी नितिन जी, नवीन एंड मेनी मोर. थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग. सो आई थिंक अरे ये आप आई थिंक किसी ने शेयर किया है. ओके, सो दिस इज समथिंग विच आई एम गोइंग टू शेयर विथ यू. आप लोग पहले इसे देख लीजिए, फिर हम लोग इसके बारे में बात करते हैं किस प्रकार पॉजिटिविटी सेल्स में इफेक्टिव हो सकती है. हाउ पॉजिटिविटी कैन बी सो इफेक्टिव एज फार एज सेल्स इज. इट्स जस्ट अ 1 मिनट वीडियो एंड वी विल जस्ट सी दैट. The red circle is helped up the hill by a blue square. And when it reaches the top, it dances with joy. Then the infant sees a circle try to get up the hill again. Only this time, there's a new player. When the circle works its way up, the triangle bumps it back down. Researchers then test how these 9-month-old infants interpret what they've just seen. An experimenter who did not see which character was which brings over the two characters to the babies and just sees which character the baby touches first. Which one do you want? We found that, impressively actually, almost 100% of babies in a number of different studies preferred the more positive character. Who do you want? They seem to have an attraction to helpful pro-social individuals and also a real aversion to antisocial, unhelpful individuals. So this is something which was there. I think you have understood, got the gist. इसका जीस्ट क्या था कि इफ वी आर, हम लोगों में से जो भी है, हम लोग अगर पॉजिटिविटी को ज्यादा लोग देखते हैं, अगर आप किसी क्लाइंट्स के सामने या किसी एक ऐसे व्यक्ति के बुराई कर रहे हैं या कॉम्पिटिटर्स की या कुछ भी, तो प्रॉबली उसको ज्यादा लोग ज्यादा ऑब्जर्व कर लेंगे और आपका एक नेगेटिव इमेज बन जाएगा. इसका कंपैरिजन ये है कि अगर हम लोग सिर्फ पॉजिटिविटी और हेल्पफुल एलिमेंट्स को अगर देखें, जैसे कि इन बच्चों के संग क्या हुआ था कि 9 साल के बच्चे, एक जो स्क्वायर था वो हेल्प कर रहा था टू गो अप एंड द ट्रायंगल वाज पुशिंग द रेड बॉल डाउन. सो और बच्चे लोगों को जब सिलेक्ट करने दिया गया तो उन्होंने हेल्पफुल और एक अच्छे एलिमेंट को सिलेक्ट किया, ना कि एक ऐसे एलिमेंट को जो उसको पुश डाउन कर रहा है. सो इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. So it is very, very important to understand. Yeah, now it is okay. Thank you. Actually, the mic was out. So when we saw that the two elements, no, the helpful element is actually getting more support and more people accept that, and kids actually like that. On the other side, if an element jo ki thoda push karta hai, pulling you down or demotivating you, making you go down, these are the elements people don't prefer. So this is naturally hum log aise hain, hamare clients bhi aise hain, and the only thing is how we can be on this side.
so that we can put a picture like that and client can actually get inspired and get motivated and to continuously business with us. Okay, so good. So let's begin today's session. I think jinko bhi share karna, you can just raise your hand also. We will start with today, and in between we will have few discussions also. Mr. Vijay, let's start with Mr. Vijay, Nitin ji ke to bahut sare kisse hain already. Chaliye Nitin ji se shuru karte hain, fir Vijay ji se shuru karenge. So there is Nitin ji ko to yahi se main kar sakta hu. Yes Nitin ji, please share. Sir, sunai nahi de raha aapka. Ja, hamari awaaz hi nahi sunai de rahi. Nahi, bilkul bhi awaaz sunai nahi de rahi hai, bilkul bhi nahi de rahi. Aapka mic ko paas mein rakho. Abhi sun raha hai. हाँ, आप सुनाई दे रहे हैं, आप थोड़ा सुनाई दिया, अच्छा, थोड़ा पास में रखिए. अच्छा अच्छा, चलिए बाकी देन, वो वीडियो सुनाई दिया था. वीडियो सुनाई दिया था आपको. चलिए ओके, वॉइस इज लो नाउ, इट इज फाइन, एब्सोल्युटली वॉइस इज क्लियर. ओके, एंड द वीडियोस वॉइस वाज क्लियर. ठीक है, चलिए लेट्स स्टार्ट विद मिस्टर विजय फर्स्ट. एंड मिस्टर विजय, ओके विजय जी, प्लीज शेयर योर स्टोरी. ओके, गुड आफ्टरनून एवरीबॉडी. एम आई विजिबल, ऑडिबल? वेट अ सेकंड, आई थिंक यू आर नॉट विजिबल. आई विल जस्ट चेक. यू आर नॉट विजिबल एज ऑफ नाउ. इवन नाउ is Mr. Vijay visible? Hello everyone. Yeah, just a second. Okay. Yes, everybody is telling you are visible. Okay, great. Chalo. And audible too? Yeah, absolutely. Okay, great. Just give me half a minute for my introduction and two minutes each for my two success stories I want to share with you, which I am going to share with my clients and prospective clients also. My background, I'm a company secretary in practice. Since July 21st, 2003, I am also started my financial planning journey at the same time because I had a dream at my age 30 to retire at age 45, which I did when I resigned as Jet Airways general manager and company secretary on 1st of May 2003, at my age 47. And when I was promised a great, retainership by a big chartered accountant firms, last day when I started, when I resigned from Jet Airways, they said, oh, we have a consultant of 75 years old. How can we remove him? He's a practicing company secretary, so we can't give you assignment now. But my friends, I was prepared for the worst and I knew all this will happen. And even if I have a zero income, I had prepared my 20K income monthly before I took a decision of resigning and retiring from Jet Airways at my age 47. And I must tell you, I am very, very, very happy person what I did. And 20 years down the line, how I created a passive income for myself is what I'm going to share. Story number one. You know what I did? I did my registered financial consultants course from IRFC US. Many of you may be knowing about it. Not only I did the course, I became trained the trainer programmer. And there I learned, my mentor told me, Vijay, you have put too much of all of your eggs in the equity basket of your portfolio of investment. So why don't you sell some of your shares and buy a commercial property? I always trust and believe people. And I believe Ralph Liu, who was the head then of Asia chair of IRFC US. And I immediately within 15 days bought the premises. I committed myself by signing agreement for sale. I sold the shares in the month of May 2000, precisely 2008 it was. And the crisis took place in September 2008.
And 10 lakhs worth shares I sold. I paid my own contribution. And within 40 days, I was supposed to pay balance 30 lakhs. 40 lakhs was the price of office premises. And I took a loan against my property, my residential property. Obviously, you can't mortgage the property which you are buying. And I paid, and the EMI started, the journey started. And today I'm happy to report to you that not only I repaid the entire 30 lakhs, but with just my investment of 10 lakhs, the property price today is 1.25 CR. Mm-hmm. It is giving me 45,000 per month as rent. And it has created a corpus of 1.45 crores for my retirement. I don't need to ask my daughters for a single pie for my retirement journey, which I know I'm going to live 100 years because I'm a student of Brahma Vidya. And my breath is so strong. My thinking is so positive. And I eat the right kind of food that has made me diabetes educator. I had a diabetes, thyroid, BP 2 years back. On 4th of June, 2018, after doing the course earlier, I'm a professional certified diabetes educator from Indo-Vietnam Medical Board. I have experienced that you should not be eating pills at all. You know, the goliya khane se aapki health kabhi bhi cure nahi hoegi. So that is my experience, and that is the experience of a science of the forefathers of modern medicine. Dr. Hippocrates said 2000 years back that doctors of the future will not treat human body with medicine, but food thy be medicine. And that is what I've experienced. I used to take 5 tablets a day. Today, I am taking 0 tablets for last 2 years. I have dropped 10 kilos of weight. I have dropped 4 inches on my waistline. I am most energetic person, and I have all the energy to achieve further whatever goals I want to achieve. I own a small private limited company, Intime. I am an owner of Intime Financial Plan Services Private Limited with my wife. I have 100 plus customers whom I have sold life insurance last 20 years. And my though I am a equity master, and I am a firm believer of Warren Buffett. I have not been able to sell aggressively mutual fund, which I am going to now try, because I firmly believe that equity has to be in your portfolio if you really want to grow in terms of post-tax, post-inflation. So these are the two stories I have, which I'm going to educate, inspire, and empower my clients and prospective clients. I have recently launched my new website, www.intimefinance.in. Friends, you can go there and give your feedback, and where I'm going to promote 3 aspects, health, wellness, financial freedom, and 3rd is rules of success, which I have learned at Brahma Vidya. I am a teacher of Brahma Vidya. I am a student of Brahma Vidya rather for last 12 years, and I've become teacher for last 5 years. For I guide the students in the age group of 10 to 18, and I'm doing the Karyashala workshop for the elder people. I will shortly become a teacher for elder people also in the age group of 18 to 80. What I'm trying to tell you is your breath is everything. Your eating is everything. Your thinking is everything. But has anybody guided you? Has anybody told you how to do these 3 things right? These are the specialties I have, and I'm going to promote passionately. That's it. With that, I think my 5-minute slot is already over. So Kanak ji, I would like to have more time, but I know there is a time limit. No, we will have a special separate session with you, Jayji, and hats off to you and the motivation. Sure, I do free webinars now on all the 3 areas, and I would love to join all my friends in financial planning fraternity. And through you, I can reach my goal, which is 1 million people by 14th December 2030. I want to cure you from 3 Ds: disease, drugs, and depression. And secondly, make you financially empower, financial freedom. So, and anybody who wants to have success, there are fixed 5 rules which Brahma Vidya has taught me, and that is how I feel I have become successful. And I will spread this word to the masses.
Great. Thank you so much. So next is, I think, Vijay. Vijay is also a veteran as far as insurance is also concerned. So Vijay Mishra, kahan hai aap? You are there, Vijay? Vijay, please unmute yourself. Sorry. Hello. Yes. Sir, I will take some time. अच्छा ठीक है, थोड़ी देर बाद. Okay. ठीक है. कल रेस किया तो तू by mistake ये हो गया है. अच्छा ठीक, no issues. Maybe after few minutes. So in that meantime, so who is next? Who is coming next? We have Naveen is there, and then Ashish. Ashish, you just share your some stories which you have done right now in last lockdown. Lockdown, he has been selling a lot of stuff. Ashish Sarda, please share your stuff. Good evening, everyone. Yeah. मेरा आवाज आ रहा है? हाँ, आवाज आ रहा है, पर आपका चेहरा नहीं. मैंने इस lockdown में basically term insurance बहुत बेचा है. और ये टर्म इंश्योरेंस का लोगों को अवेयरनेस का लिए ज़्यादा बोला है कि टर्म इंश्योरेंस का नीड बहुत ज़रूरी है अभी के समय में, और इस पर मैंने फोकस किया है. और टर्म इंश्योरेंस का प्रीमियम इंक्रीज होने वाला है. बेसिकली मैंने दो तीन सेलिंग पॉइंट रखा था. एक तो प्रीमियम बढ़ने वाला है और अभी का समय में किनारे में बहुत ज़रूरी है आपको इंश्योरेंस. दूसरा, जितने भी क्लाइंट का बर्थडे आ रहा था ना एक महीना दो महीना के अंदर में, उन लोगों को मैंने अप्रोच किया कि भाई आप अभी करवा लेते हैं तो आपका पुराना रेट में हो जाएगा, नहीं तो आपका उम्र बढ़ रहा है, आपका प्रीमियम बढ़ जाएगा. ऐसे करके मैंने धीरे वो 50 पॉलिसी बेची है अभी दो महीना टर्म प्लान की. अभी बेसिकली टर्म और हेल्थ इंश्योरेंस ही बेच रहे हैं. म्यूचुअल फंड का थोड़ा सेलिंग डाउन है. What was the key area? क्या पिच था आपका? क्या बोल रहे थे आप सबको? कि सब लोगों ने 50 लोगों ने आपसे पॉलिसीज ली अभी. मैंने यही पिच किया कि भैया एक भैया टर्म इंश्योरेंस आपका, मेरे हिसाब से आपका इंश्योरेंस बहुत कम है. ये टर्म इंश्योरेंस बहुत लो प्रीमियम में हो जाता है. वो सारा कंपनी टर्म इंश्योरेंस का प्रीमियम रेट हाइक हो रहा है. तो मैंने यही अप्रोच किया कि रेट हाइक होने वाला है, अभी ले लेंगे तो आपका लाइफ लॉन्ग यही प्रीमियम रहेगा. और अभी रेट हाइक हो रहा है और आने वाले समय में और भी हाइक होने का संभावना है. और एक कोरोना का जो भय का माहौल था तो लोगों को ये सेम पिच हुआ कि नहीं, ये जरूरत तो है अभी. तो ये मेन रेट हाइक होने वाला है. दूसरा कि कुछ लोगों का बर्थडे आ रहा था तो मैंने उन लोगों को वैसे अप्रोच किया कि बर्थडे के बाद आपका एज बढ़ जाएगा, प्रीमियम बढ़ जाएगा, तो अभी लेते हैं तो आपका पुराना प्रीमियम में हो जाएगा. यही मेरा सेलिंग पिच था. गुड. और एक चीज सबसे रिक्वेस्ट करूंगा, इफ यू कैन एक्चुअली ऑल ऑफ यू कैन शेयर, अगर हम लोगों ने जो भी सेलिंग किया है और पिछले 3 दिन की लर्निंग से अगर उसको कुछ कनेक्ट कर सके तो आई थिंक और ज्यादा लोगों के लिए प्रैक्टिकल अंडरस्टैंडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से हो जाएगा. ठीक है, थैंक यू आशीष. नितिन जी हमारे संग है फ्रॉम झुंझुनू. मैं नितिन जी से रिक्वेस्ट करूंगा आप भी शेयर करें, क्योंकि इनका बहुत ही अजीब एक डिफरेंट तरीका है. वो स्टॉक ब्रोकिंग के किंग है अपने एरिया में, पर स्टॉक ब्रोकिंग के साथ साथ वो किस तरीके से लोगों की प्लानिंग करते हैं, क्या बोलते हैं, सो दैट उनके संग उनके क्लाइंट्स सालों साल जुड़े हुए रहते हैं. ETFs उनका फोकस है. तो प्लीज नितिन जी, प्लीज शेयर योर स्टफ. हाउ डू यू सेल? व्हाट मेक्स यू सो इम्प्रेसिव इन सेलिंग? मैं तो छोटे से गाँव का हूँ, ज्यादा मेरे को आइडिया नहीं है. ठीक है, बताइए. मैंने सबसे ज्यादा सेलिंग जो किया है, क्योंकि कंपनियों का भी परफॉर्मेंस का मालूम नहीं चल रहा कि कौन कंपनी क्या परफॉर्म कर रही है और आगे फ्यूचर में कौन सी कंपनी कितना परफॉर्म करेगी, तो मैंने इंडेक्स को ही सेल आउट किया है. निफ्टी 20 सबसे ज्यादा मैंने निफ्टी पे ही कंसंट्रेट किया है. लोगों को निफ्टी 20 मैंने डिलीवरी के रूप में दिलाए और बल्क में बाइंग कराई है उसकी. और जिन्होंने बल्क में 10 लाख से ऊपर बाइंग की है उनका मैंने कॉल सेल किए साथ में. तो इस तरह से मैंने वर्क किया है इस पूरे पीरियड में. नहीं, आपने ऐसा कहा था कि जैसे बच्चे जब होते हैं किसी भी घर में तो आप लोग उन लोगों के लिए निफ्टी बाई करवाते हो और कंटिन्यूअसली ये एक्टिविटी चलती रहती है. तो ये क्लाइंट्स को कैसे इंस्पायर करते हो कि आप लोग हर समय एक बच्ची के लिए या बच्चे के लिए निफ्टी लेते रहो और समथिंग लाइक दैट? इसमें मैंने ये किया, जैसे किसी घर में कोई लड़का हुआ तो उसके नाम से तो निफ्टी परचेज करवाता हूं, निफ्टी 20 डिलीवरी में, और लड़की हुई तो उसके नाम से गोल्ड 20. जैसे 1-1 ग्राम 2-2 ग्राम गोल्ड उनको परचेज करवाना, कोई 5 ग्राम गोल्ड लेता है, कोई कैसे लेता है, अपनी कैपेसिटी के अनुसार परचेज करता रहता है.
कोई ऐसे स्टोरीज, ऐसे केसेस जहां पे क्लाइंट्स बहुत साल, 10 साल 12 साल से कर रहे हैं और अभी उनका बहुत अमाउंट ऑफ गोल्ड या बहुत अमाउंट ऑफ निफ्टी जमा हो गया है, ऐसे केसेस हैं आपके एग्जांपल्स? हाँ, ये काफी अच्छे केसेस हैं मेरे पास, और जिनके 10 लाख से ऊपर अमाउंट इकट्ठा हो गया है तो उनके मैं कॉल एफएनडो के अंदर कॉल सेल करवाऊंगा, वो अलग हेजिंग करवाऊंगा। चलिए, इज गुड, स्पिरिट के अंदर ये बिजनेस है। बहुत बढ़िया। सो दिस इज वन मोर स्ट्रेटेजी नो व्हिच ही हैज बीन डूइंग फॉर इयर्स एक्चुअली, और एक कंसिस्टेंटली एक पर्टिकुलर तरीके से उस चीज को फॉलो कर रहे हैं और क्लाइंट्स इनको इसी तरीके से जानते हैं, समझते हैं, और फाइनली क्लाइंट्स का वेल्थ क्रिएशन हो रहा है, दैट इज मोर इम्पोर्टेंट। सो आई थिंक दिस इज वेरी वेरी इंटरेस्टिंग। सो नेक्स्ट, हु एल्स इज देयर? कौन बोलेगा नेक्स्ट? एनीवन? यू ऑल कैन जस्ट रेज योर हैंड, ऐसा अगर आप लोग बेटर रहेगा, सो दैट नो वी जस्ट डोंट कंटिन्यूअसली कुछ ना कुछ लोग, एवरीबॉडी इज शेयरिंग, तो सभी को शेयर करना है। सो आई जस्ट डोंट वांट कि मैं रैंडमली पिकअप करूं तो सम आप प्रिपेयर रहे नहीं रहे, सो इट्स बेटर दैट यू ओनली शेयर। ओके सहेली, यस सियाली, हेलो। या या एक्चुअली आई डोंट have much experience, I just have experience of 2 years, so 2 saal pehle maine jab bhi chalu kiya to mera experience ye tha, jaise mere jitne bhi friends hai wo sare google pe dekhte the, youtube pe dekhte the aur mujhe bolte the ki nahi hum log to direct hi karte hai, to ye issue kafi hota tha mujhe, par ek minute, तो मेरे फादर जो है वो 30 इयर्स से ये बिजनेस में है, तो उन्होंने मुझे यही सिखाया कि तू सिर्फ उनको हेल्प करती जा या गाइड करती जा या एडवाइस। उन्होंने म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना ये एक मोटिव होना चाहिए अपना, ताकि उनका आगे वो फायदा और उनको वो चीज समझ में आए। तो आई डिड एग्जैक्टली लाइक दैट, और ये अभी मार्केट फॉल के टाइम पे मुझे वो सारे मेरे फ्रेंड्स का, इन्वेस्टर्स का फोन आया कि तूने मुझे वो टाइम पे गाइड किया था, तो अभी मेरा पोर्टफोलियो भी देख ले, एंड नाउ मोस्ट ऑफ देम हैव बिकेम माय क्लाइंट। एंड द सेकंड थिंग यू शेयर्ड विद अस इन आरवीसीसी दैट यू गेव अस दैट फाइनेंशियल प्लान, तो मैंने क्या किया, जितने भी मेरे फ्रेंड्स है एक जनरलाइज फाइनेंशियल प्लान रेडी किया उनका, एंड आई शेयर्ड विद ऑल ऑफ देम, तो उनमें से बहुत सारे लोगों का यही कहना था कि हम लोग तो डायरेक्ट इन्वेस्ट करते थे अभी, पर ये सब कभी सोचा ही नहीं था, तो अभी वो लोग भी मुझे कांटेक्ट कर रहे हैं, एंड वी आर डूइंग वेबिनार्स, एंड हमने अभी यूट्यूब चैनल भी लॉन्च किया है। सो थैंक यू सो मच सर फॉर ऑल द इनसाइट्स एंड गाइडेंस। नो, कांग्रेचुलेशंस एंड थैंक यू टू यू, बिकॉज़ यू आर यूजिंग इट एंड यू आर रीचिंग आउट टू मोर एंड मोर पीपल। अमेजिंग अमेजिंग, वेरी नाइस, बहुत अच्छे। So keep sharing. Next is Vikas from Guwahati. Yes, Vikas. Hello. Hello. Yeah. Good evening, everyone. Good evening, Kanakji. अच्छा, मैं एक्चुअली मेरा स्टोरी शेयर करना चाहता हूँ कि ये जो लॉकडाउन पीरियड है उसमें क्या मोस्ट ऑफ द क्लाइंट्स को हम लोगों ने जो एग्जिस्टिंग क्लाइंट्स है उनका पोर्टफोलियो रिव्यू किया है। मान लीजिए अभी डेट में जो इशू आया था, मोस्ट ऑफ द क्लाइंट्स जिनका डेट में कोई भी ऐसा फंड था जिसको हम लोग को लग रहा है कि उसमें क्रेडिट रिस्क हाई है, सो वो सब क्लाइंट्स का हम लोगों ने लिक्विड में स्विच कराया, ओवरनाइट में स्विच कराया। मोस्ट ऑफ द क्लाइंट्स को जब हम लोग ये जब फोन करके बताते हैं तो क्लाइंट्स आर ऑल्सो फीलिंग कि द एडवाइजर इज ऑल्सो देयर टू गाइड अस इन दिस क्राइसिस। फ्रैंकलिन में जैसा इशू हुआ, आफ्टर डेट मोस्ट ऑफ द क्लाइंट्स का हम लोगों ने डेट का पोर्टफोलियो रिव्यू किया, डेट एंड इक्विटी ऑल्सो, और जो एसटीपी मोड में हम लोगों ने बेसिकली इक्विटी को धीरे धीरे करके मतलब 4-5 मंथ्स 6 मंथ्स का पीरियड में हम लोगों ने परचेज कराया है इक्विटी में। सो मोस्ट ऑफ द क्लाइंट्स यही उनका है कि जब एडवाइजर हम लोग के साथ है तो लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप, मतलब क्लाइंट यही समझता है कि कोई एडवाइजर हम लोग के साथ लॉन्ग टर्म टिका रहे, क्योंकि इस सिचुएशन में मोस्ट ऑफ द एडवाइजर्स आज के डेट में इंडस्ट्री में बहुत कम है जो कि 1-2 साल 3 साल के लिए आते हैं, तो वो सब भी है और एग्जिस्टिंग एडवाइजर है, नए क्लाइंट्स का भी काफ़ी पोर्टफोलियो हम लोगों ने, नए क्लाइंट्स भी काफ़ी एसोसिएट हुए ड्यूरिंग द लॉकडाउन, उनके एग्जिस्टिंग एडवाइजर लोग छोड़ के चले गए और दे आर नॉट गिविंग देम प्रॉपर सर्विस। सो वही सिंपल दिस कि क्लाइंट्स के समय साथ हम लोग को हमेशा रहना है, मतलब फॉर लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप।
विकास. और आई थिंक हमारे ये टूल्स जो है आरबीसी से टूल्स के अंदर में एक टूल है अपना म्यूचुअल फंड एनालिसिस. वहां पे आप जाके सारे के सारे पोर्टफोलियोज को देख सकते हैं किसमें ट्रिपल ए है किसमें जीओआई बॉन्ड ज्यादा है. तो आप बेसिस पे कि उनके ये अगर पोर्टफोलियो में है तो आप उनके एनालाइज भी कर सकते हैं कि आपको इस पर्टिकुलर फंड को रखना है या निकालना है. सो आई थिंक इफ यू फर्दर अगर आपको जरूरत हो तो आप नहीं डेफिनेटली मैं देखा हूं आई हैड आल्सो स्टडी बट और भी काफी सारे सॉफ्टवेयर्स में भी अवेलेबल रहते हैं ये सब. यूज इट आई थिंक दैट इज आरबीसी इज आल्सो वेरी गुड टूल टू यूज इन काफी कुछ सीखने को मिला. वेरी गुड थैंक यू गुड ग्रेट ग्रेट विकास वेरी नाइस. और नेक्स्ट है निलेश. निलेश यस निलेश बोलिए. एकदम आ रहा है जी. सर मैं ज्यादा कुछ शेयर नहीं करना चाहूंगा सिर्फ थोड़ी बातें ये बताना चाह रहा हूँ कि आरबीसीसी ग्रुप को सुनने से पहले जानने से पहले जो मेरी थिंकिंग हुआ करती थी जिसके बेसिस पे मैं क्लाइंट से बात करता था और बिजनेस जनरेट करता था उसमें काफी कुछ चेंजेस हुए हैं. अभी तक जो मैं सीख रहा था मतलब खुद म्यूचुअल फंड कंपनीज में जाता था आदमी से मिलता था सब सुनता था और अपना तर्क लगा के सेल करता था उसके बाद क्लाइंट की क्वेरीज सॉल्व करता था. मतलब ऐसा था कि कोई डायरेक्शन ऐसा फिक्स नहीं था कि ये एजुकेशन लेना है वो करना है फिर इस तरीके से सारी समस्याओं को समझना है इनका सॉल्यूशन इस तरह से निकालना है. उसके बाद जब मैडम के जो कम्युनिकेशन स्किल वाला जो सेशन मैंने ज्वाइन किया उसमें काफी कुछ सीखी है चीजें सीखी है. इससे अभी मतलब लॉकडाउन के पीरियड में सिर्फ तीन ही क्लाइंट को क्लोज किया है लेकिन इन तीन क्लाइंट को डील करते वक्त अभी तक 650 क्लाइंट को डील करने में जो ये था तरीका था और इन तीन में जो था काफी बहुत बहुत सारा चेंज है. क्योंकि अभी जब मैं कर रहा हूँ तो कुछ अलग तरीके से अलग समझ बूझ से कर रहा हूँ. अब तक जो कर रहा था नहीं क्लाइंट है इसको म्यूचुअल फंड चाहिए इसको इंश्योरेंस चाहिए इसको ये कर दो और इसका इसको सर्विस देते रहो. लेकिन अब वैसा नहीं है. अब एक अलग लेवल का थिंकिंग होता है का मतलब सब काफी कुछ चेंजेस हैं जो शायद मैं अभी नहीं बता पा रहा हूँ लेकिन 4 से 6 महीने के बाद मैं खुद होके वीडियो आपको शेयर करूंगा कि मुझमें ये आरबीसीसी ग्रुप को ज्वाइन करने के बाद कितना चेंजेस आया है. एक चीज जो आपने अभी की है इन तीन क्लाइंट्स के संग क्या स्पेशल ऐसा किया है वो अगर बताएंगे ना तो हम लोग सबको अच्छा लगेगा एंड वी विल ट्राई टू फोकस ऑन दैट ऑल ऑफ अस. सर ऑनेस्टली स्पीकिंग जब भी मैं एक नए क्लाइंट को मिलता था तो दिमाग में लालच होता था कि इसको ये बेचूंगा तो ये कमाऊंगा. Okay. लेकिन अब वैसा नहीं है. अब okay. इस क्लाइंट को रियली क्या चाहिए है अब मैं इसको किस तरह से सॉल्यूशन दे पाऊंगा. यदि मैं नहीं दे पाऊंगा तो मैं बोलने का डेयरिंग रखता हूँ सर शायद ये चीज मैं नहीं दे पाऊंगा इसके लिए मेरे को थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन आई विल गेट बैक टू यू. पहले ऐसा नहीं होता था पहले तो सामने आया उसको यस सर. Which means what you have done, आपने क्या किया इंटरनली अपने आप को और ज्यादा मजबूत किया है और इंटरनली अपने आप को सेल कर लिया है सबसे पहले. That is more important. अभी कर रहा हूं सर अभी तक तो मतलब ऐसा कुछ भी नहीं था लेकिन अभी मतलब हमारा जो सबसे पहला सेशन हुआ था तब से अभी तक सवा महीना हुआ है सर. सवा महीने में मतलब 16 साल पुरानी हैबिट तो निकलती नहीं है सर. साल डेढ़ साल तो लग ही जाएगा लेकिन मैं इतना कॉन्फिडेंट हो गया हूँ कि सर 4 से 6 महीने में मैं सब कवर करके अच्छी शुरुआत करूंगा सर. बहुत बढ़िया. आई थिंक ये सोच अपने आप में कि आप ऐसा करेंगे आई थिंक दिस इटसेल्फ इज अ वेरी बिग थिंग एंड दिस इटसेल्फ शोज द सक्सेस एंड आपकी डेडिकेशन को दिखाती है वो. वेरी गुड. सो नेक्स्ट इज वी हैव सुमित नायक. सौमित नायक यस सौमित. सौमित प्लीज शेयर योर सक्सेस सेल्स स्टोरी. हेलो या Yes, yes. Good evening, all. This is Swamit Naik from Sambalpur, Odisha. Sir, I am sharing one incident. Actually, I have no such good sales encounter in between this corona time. But before 1 year, I got to have one HNI customer. Actually, I got this information from one AMC person.
this particular HNI person is actually trying hard to actually he's a retired person. He's just trying hard to get maximum return where he can get from bank, from AMC, everywhere he's, and he's meeting everybody. And this AMC person, he's also tried his luck there. And he informed me that one guy, a local guy from your Sambalpur is there, who is trying hard to bargain with us and the maximum, who is going to give us maximum return from his investments. Then I just tried my luck there. Actually, what you have taught is this mirroring technique and repo building. Actually, I'm not acquainted all such technical thing at that time. But I don't know how it happened. He was a scientist. He's a retired scientist. And when I met him, I come to note that he's around 4 to 5 kilometers away from my home. My native village, and that I've just started repo building with him. I just come to know that he's a retired scientist from IIRR, that research Rice Research Institute from some Andhra Pradesh or somewhere, Guntur. So then I asked him about how they are doing, what they are doing there in Rice Research Institute, everything. And that person who is having that interest in those areas, just I want to share that I am also interested in those things. And what better we can do here? How his contribution will be going to give us better फसल कैसे ज्यादा यहाँ पे हो सकता है, क्या क्या अच्छा चांसेस है यहाँ हमारे लोकल एरियाज में, वेयर ही गिव्स इनपुट्स एज ए साइंटिस्ट. तो ऐसा कुछ बात हुआ सर, अराउंड 1 आवर के आसपास. एंड देन ही फॉरगेट दोज रिटर्न एंड एवरीथिंग, एंड ही जस्ट टोल्ड कि यू आर फ्रॉम माय ओन पर्टिकुलर. आपकी आवाज थोड़ी ब्रेक कर करके आ रही थी, तो बहुत ज्यादा चीजें समझ में नहीं आई है. पर अगेन मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर इफ यू कैन स्क्रिप्ट एंड राइट इट डाउन एंड शेयर आई थिंक इन द ग्रुप और मे बी इन दिस चैट बॉक्स, बहुत अच्छा रहेगा, हम लोग सबको बहुत फायदा होगा. सो थैंक यू सुमित. थोड़ा आवाज आपका ब्रेक करके आ रहा है, तो पूरा क्लैरिटी नहीं आ रहा है आवाज में. चलो, थैंक यू सो मच सुमित. बट आई एम श्योर वो साइंटिस्ट आज भी बहुत खुश हैं और वो आपके सर्विसेज से. नेक्स्ट इज उदय. उदय वैद्य, प्लीज शेयर योर. हाँ नमस्कार सर. नमस्कार. मैं सूरत से हूँ. मैं बेसिकली 20 साल टेक्सटाइल इंडस्ट्री में था और वहां से मैंने चेन लेके फाइनेंशियल साइड आया, और ज़्यादा करके लोगों को गोल बेस, गोल ओरिएंटेड कैसा इन्वेस्टमेंट करना चाहिए उसकी राय देता आ रहा था. अभी एक एक्सपीरियंस, करंट एक्सपीरियंस ऐसा है कि 2 साल पहले एक फैमिली को फाइनेंशियल प्लान बना के दिया था. अभी तक वो इन्वेस्टमेंट करते थे इन्वेस्टमेंट के नाम पे ही, लेकिन मैंने फिर उनका जो प्रीवियस इन्वेस्टमेंट था वो भी गोल्स के साथ कनेक्ट किया, और उनकी क्या बाकी की रिक्वायरमेंट फुलफिल करनी है वो भी उनको गाइड किया. और एक इमरजेंसी कॉर्पस का उनका कोई प्रोविजन कभी नहीं था, उसके लिए स्ट्रेस किया, उसके लिए वो एग्री हुए 2 साल पहले, शुरू भी किया और फिर बीच में कोई जरूरत पड़ी ऐसा करके निकाल भी दिया. लेकिन करंट सिचुएशन ऐसी हुई 2 साल के बाद पेंडेमिक में कि उनका कॉल आया कि उदय भाई अभी ये इमरजेंसी फंड होना बहुत जरूरी है, अपने को शुरू करना है. कहने का मतलब कि टुक 2 ईयर्स टू अंडरस्टैंड दी इमरजेंसी फंड क्रिएट क्यों करना चाहिए, और अब उन्होंने इस हफ्ते से वो शुरू कर दिया. और दूसरी बात वही केस से रिलेटेड है, उन्होंने वो मुझे चेक करते रहते, ऐसे मुझे लगा कि 2-3 महीने पहले उन्होंने मुझे बोला कि आई वांट टू क्लियर द लोन, तो क्या किया जाना चाहिए, बोले अपन ये निकाल देते हैं इन्वेस्टमेंट किसी दूसरे एडवाइजर का. मैंने कहा इसको मत निकालिए क्योंकि इट इज़ कनेक्टेड टू आवर सन्स एजुकेशन पर्पस, और बेटर शिफ्ट द लोन टू लोअर रेट्स.
तो उन्होंने सोचा और वो डिसीजन मैंने ही कनेक्ट करके दिया लोन एडवाइजर से, और वो लोन लोअर रेट्स पे रिड्यूस हुआ, तो उनका यानी 3% ऑफ रेट ऑफ इंटरेस्ट ड्रॉप हो गया, तो वो इनिशियल सेविंग हो गया। और इवन वो है ना, अब वो क्या चेक करते रहते, कहने का मतलब कि अगर हम बहुत ही कंट्रोल रखते हैं कि हमने जब प्लान बना के दिया तो हमको भी उसी का स्टिक रहना चाहिए, कि हमको भी डाइवर्ट नहीं होना चाहिए अगर सामने वाला कुछ बोलता है तो, उनको उनके गोल्स याद दिलाते रहना चाहिए, ऐसा मैं मानता हूँ सर। ये मेरा एक्सपीरियंस है करंट। थैंक यू सर। वेरी गुड, ब्रिलियंट ब्रिलियंट, बहुत अच्छा सर। तो मतलब ये एक अच्छी लर्निंग ये रही है इनसे कि कंटिन्यूसली आपके क्लाइंट्स आपको चेक कर रहे हैं, और उनके चेक के होने के साथ साथ आप उनको कंटिन्यूसली उनके गोल के हिसाब से ही कर रहे हैं, भले ही आपको उसमें बेनिफिट मिलने वाला हो या नहीं हो, व्हाटएवर इट इज। ओके, चलिए बढ़िया, गुड। हमारे संग नेक्स्ट जुड़े हुए हैं सुरेश मोहता जी कलकत्ते से। मिस्टर सुरेश मोहता, इफ यू कैन अनम्यूट योरसेल्फ। उन्होंने अभी रिसेंटली लास्ट वीक एक 2 करोड़ का इंश्योरेंस प्रीमियम बेचा है, so which is a big premium, and he is managing an AUM of more than 100 crores. पिछले 2 साल से MFRT Mutual Fund Roundtable के president भी रह चुके हैं ये। so Suresh ji, if you are there, please. Suresh ji. Yeah. Please share. Good evening, friends. It is just yesterday I have deposited that big amount. एक क्लाइंट को हमारा काफी दिन से फॉलो अप चल रहा था। Am I audible? Yes, yes, एकदम। 2 करोड़ के बाद सुन के ऐसे ही कान खुल जाएंगे सर। 2 क्लाइंट का काम हुआ था, एक करोड़ का एक क्लाइंट से था। एंड बेसिकली आई एम इन दिस फील्ड ऑफ फाइनेंशियल प्लानिंग फ्रॉम लास्ट 35 years, एंड माई सेल्फ इज द सेकेंड जनरेशन, फादर है 55 years से। And आज भी हम लोग वी बिलीव इन द सर्विस, प्योरली ऑन द सर्विस एंड रिलेशनशिप। एंड बेसिकली जैसे हम लोग कई बार बोलते हैं कि आप कोई अगर काम करते हो, सुनते हो, बहुत अच्छे अच्छे प्रोग्राम में जा रहे हो, अच्छे सेशंस में जा रहे हो, एंड यू आर लिसनिंग टू द क्वालिटी पीपल, आर यू एग्जीक्यूटिंग, आप उनको फॉलो करते हैं राइट स्पिरिट में, राइट एथिक्स में, तो ये चीज काफी काम आई है। इसके लिए पेशेंस काफ़ी रखा है हम लोगों ने, और इसका रिजल्ट लॉन्ग रन में देखिए मिलता है, और वो रिजल्ट का ऐसा आता है कि वो कंटिन्यूस फिर कन्वर्सन्स होने चालू हो जाते हैं। तो वी हैव डन इन द राइट स्पिरिट विद एथिक्स, फॉलो द एथिक्स, और ये सिर्फ कनक वगैरह हम लोग भी जानते हैं कि वी हैव इन आर सर्कल एंड MFRT राइट स्पिरिट में ही सारे काम करते हैं, इसलिए हर आदमी उससे जुड़ा रहता है। And I have learned a lot from Kanak for the volatilities. उसके बाद में कैसे हम लोगों को बात करना है, कैसे स्पिरिट को फॉलो करना है। सो जस्ट आई एम शेयरिंग द एग्जाम्पल वट हैपेंड अबाउट माई यस्टरडे क्लाइंट। ये क्लाइंट हमसे 10 साल पहले एक इन्वेस्टमेंट किया था 10 लाख रुपीज का, और उनका इन्वेस्टमेंट वो करके दैट वॉज सपोज टू गेट डबल इन द 10 years, 20 लाख होने का था। इट वाज 8 years या 9 years में कुछ डबल होने का था, और वो क्लाइंट इन्वेस्टमेंट्स करके भूल गया था पैसा 10 लाख रुपीज। उनका मैच्योरिटी का डेट आया, वी फॉलो द मैच्योरिटी डेट्स, और आने के बाद में हमने उनको बोला कि ऐसा ऐसा आपका मैच्योर्ड हो गया है। बोले ऐसा तो कुछ मैंने इन्वेस्टमेंट नहीं किया था मोहता जी। मैं बोला आई एम शेयरिंग विद ऑल डिटेल्स, वी आर कीपिंग ऑल रिकॉर्ड्स। उनके सारे रिकॉर्ड्स की एक कॉपी हमारे पास रहती थी, वी हैव शेयर्ड द डिटेल्स। बोला अच्छा, मेरे को एक बार देखने दीजिए। और ये इनकी जो मेमोरी है, इसका मैं आगे में अभी शेयर करूंगा, इसके संग क्या मेरी सेल कैसे आधे घंटे के अंदर में सेल कन्वर्ट हो गई 1 करोड़ इनके संग में। तो वो भूल गए थे, उनको ध्यान नहीं था, फिर उनको सब डॉक्यूमेंट्स भेजा क्या, हाँ ध्यान आया मोहता जी ये, फिर उन्होंने लॉकर से निकाल करके दिया, और उनका 20 लाख हमने उनको 2019 में उनको पैसा दिलवा दिया। He was very happy and अरे आपने ऐसे ऐसे एकदम ध्यान रख करके, and he is basically NRI, he belongs to the Singapore। और वैसे ही हुआ, मार्च के अंदर में लॉकडाउन के टाइम पे हमारा सारा इनसे इन्वेस्टमेंट्स का बात चल रहा था, इन्वेस्टमेंट फाइनल हो गया था और सारे डिटेल्स वगैरह इन्होंने भेज दिए थे, बट ड्यू टू लॉकडाउन वी कैन नॉट मेटेरियलाइज द डिटेल्स। फिर कुछ एक क्लॉज होते हैं हमारे इसके अंदर में कि यू हैव टू बी इन इंडिया, 6 महीने पहले आपको इंडिया में होना जरूरी है कोई भी इन्वेस्टमेंट्स करने के लिए। तो
he was last in October, but he was तो मैंने बोला अब आपका काम तो हो नहीं सकेगा क्योंकि 6 months is over. This is the 3rd June. The 6 months is over in the month of April. But बोले मोदा जी फिर क्या कैसे करें. बोले नहीं आपको अगर इंडिया में आने का तो फिर बोला अच्छा ठीक है मैं देखता हूँ क्या है. फिर he has gone through his passport. पासपोर्ट में इमिग्रेशन स्टैम्प उन्होंने देखा तो इमिग्रेशन स्टैम्प पे लिखा हुआ था कि वो जनवरी में भी इंडिया आए हैं. फिर चलिए भाई जनवरी में इंडिया आए हैं और वो चीज़ों का हम लोगों को कंफर्म हो गया. बोले हाँ अभी ये काम हो सकता है. फिर देखे कि भाई वाइफ नहीं वाइफ तो आई नहीं है. बोले अच्छा ठीक है मोहता जी वाइफ को मैं जुलाई में भेज देता हूँ. 6 महीना तो खत्म हो गया अक्टूबर में जुलाई में भेज देता हूँ. तो वो ही वॉज एग्री टू सेंड हिज वाइफ इन द मंथ ऑफ जुलाई टू कम्प्लीट हिज दिस इन्वेस्टमेंट प्लानिंग. लेकिन फिर 5 मिनट बाद उनका फोन आया कि नहीं नहीं वो तो फरवरी में इंडिया आई थी कलकत्ता आई थी. मैं ये इमिग्रेशन की पासपोर्ट का इमिग्रेशन का उन्होंने निकाल करके दिखाया और मैं बोला व्हाट्सएप करिए. बोले तो इनकी मेमोरी का मैं ये कोइंसिडेंस कैसे हुआ कि पहले भी उन्होंने इन्वेस्टमेंट्स करके भूल गए 10 लाख का 20 लाख हो गया उनको होश नहीं है. वो ट्रेवल किए हैं उनके ट्रेवल की भी नहीं है. तो डॉक्यूमेंट्स उन्होंने भेजा और हाथों हाथी फिर हम लोगों ने काम किया सारा काम एग्जीक्यूट होकर के दैट वर्क हैज कम्प्लीटेड. उन्होंने एक चीज मेरे को कल बहुत अच्छी बात बोली मोहता जी ये आपका जो फॉलो अप क्लियर आप बहुत राइट स्पिरिट में काम कर रहे हो आप. इसीलिए मैं तो 1 करोड़ है अभी और अपने को प्लानिंग करने का है. क्यों इन्फ्लुएंस हुए कि उनको ये चीज बहुत अच्छा लगा कि हम चाहते तो वो काम उनके बिगर आएगा डेट चेंज करके काम दिखा के कर सकते थे लेकिन आई हैव नॉट डन दैट. ये चीज उन्होंने बहुत अच्छा लगा कि आप रियली यू फॉलो द दिस एथिक्स प्रिंसिपल स्पिरिट. तो ये चीज आज रिसेंटली आज टुडे आई माइसेल्फ अगेन गॉट 20 लाख रुपीज चेक दैट इज फॉर द रेगुलर इंश्योरेंस प्रीमियम और ऐसी करके म्यूचुअल फंड्स के भी. तो बोलने का है कि इफ यू कीप पेशेंस वी आर टेलिंग क्लाइंट्स कि भाई आप ये चीज इस प्लानिंग के हिसाब से करो ठीक रहेगा. हमको जरूरत नहीं है काम आ जाएगा या 3 महीने बाद आएगा 6 महीने बाद आएगा चलेगा कोई फर्क नहीं पड़ता है. लेकिन क्लाइंट क्या हो जाता है कि उससे बहुत इन्फ्लुएंस हो जाता है कि नहीं ही फॉलो द राइट गाइडलाइंस टू एडवाइस अस. और अभी हमारा अभी एक ही चीज हमारा रहता है कि मैं क्लाइंट से सेल के बारे में बात ही नहीं करता हूँ. अभी खाली ये जो सिचुएशन आई है मैं एक ही चीज बोलता हूँ कि पहले हम लोग प्लानिंग करते थे यू कीप एटलीस्ट 1 ईयर ऑफ योर एक्सपेंसेस इन योर बैंक FD. अभी हमने उनको बढ़ा करके बोल दिया कि आप 2 साल का इन्वेस्टमेंट जो भी है पहले 6 महीना करिए फिर 1 साल करिए फिर आपको 1.5 साल और 2 साल ले जा करके इतना बफर आप बैंक में FD है या कहीं पर भी FDs वगैरह है या लिक्विड फंड्स में है कहीं पर भी उसको लगा करके आप छोड़ दीजिए. ये फंड ये जो क्राइसिस जो अभी आया था इससे आपका कॉन्फिडेंस लेवल बदल जाएगा. यू विल नॉट बी इन दिस चैलेंजिंग सिनेरियो. बहुत बहुत यही है हम लोग यार. हाँ वी आर शेयरिंग. वन मोर थिंग इससे एक और लर्निंग ये मिलती है हम सबको कि नॉट ओनली कि क्लाइंट से ठीक है एथिक्स है आप फॉलो अप कर रहे हो उन्हें बता रहे हो पर वो क्लाइंट जो इन्वेस्टमेंट करके भूल जाते हैं उनका रुपया बहुत बढ़ जाता है. ये और एक लर्निंग है विच मीन्स यू हैव टू फॉरगेट. ओके इट्स लाइक वॉरेन बफेट नो इफ यू हैव इन्वेस्टेड समथिंग यू फॉरगेट इट एंड देन ओनली इट इज गोइंग टू ग्रो. और फिर अगर मोहताजी जैसे एडवाइजर्स होंगे तो ऑटोमेटिकली चीजें अपने आप ही अच्छी हो जाएगी और मिल जाएगी. चलो थैंक यू सो मच मोहताजी. थैंक यू कनक एंड फ्रेंड्स. थैंक यू फ्रेंड्स. या मोहताजी's फादर ब्रदर एंड हिज डॉटर ऑल ऑफ देम आर इनटू दिस बिजनेस एंड दिस एज अ फैमिली बिजनेस दे आर डूइंग इट एक्सट्रीमली एक्सट्रीमली वेल. ओके नेक्स्ट इज रंजीत राय. यस रंजीत. सर जस्ट अ सेकंड. ओके सर गुड इवनिंग. गुड इवनिंग सर. हमें आपको एक बात बतानी है कि हमारे एक क्लाइंट थे जिन्होंने जिनको मैंने अप्रोच किया था. मैंने व्हाट्सएप किया था और उन्होंने व्हाट्सएप पे देख के और मुझे बोला था कि मैं आपको मिलूंगा. संडे का टाइम था 1 बजे का और मैं उनको मिला. उन्होंने मेरा प्रोफाइल ही फोटो देखा था तो बोलते एक बंदा जेन्युइन लगता है इसको बुला लो.
उसके बाद मैं उनको मिला और वो उसके पास बहुत सारे एडवाइजर लोग जाते थे बड़े बड़े जलंधर शहर के, बट वो उन लोगों को इंटरटेन नहीं कर, कई बार नहीं इंटरटेन करते थे। और उन्होंने मुझसे बात किया, हमने उनसे जेन्युइन बात करी। नॉर्मली लोग बताते थे कि आपको 25% रिटर्न आ जाएगा, ये इतना ज्यादा रिटर्न आ जाएगा। मैंने उनको बोला देखो जो बैंक FD है उससे डबल मतलब मैक्सिमम रिटर्न आपको आएगा, 12-15% ज्यादा रिटर्न नहीं आएगा। और नॉर्मली जो नए क्लाइंट होते हैं उनको मैं मतलब जब बात करता हूँ तो उनको यही प्रयास करता हूँ कि उनका कोई पुरानी इन्वेस्टमेंट हो या कोई उनकी सर्विस ऐसी हो जो उनको पेंडिंग लगती हो तो उसमें हम हेल्प कर सकें। मैंने उस क्लाइंट को जिनकी बात मैं कर रहा था उनको मैंने पूछा और उन्होंने कुछ समय के बाद मतलब एक दो सिटिंग के बाद उन्होंने मुझे एक पेपर दिया। बोलते कि मेरे फादर साहब ने ये कोई पेपर लगा रखा था SBI का 92 करके कोई स्कीम थी, उसका मैंने उनको रिडम्पशन कराया और हेलो हेलो आपका आवाज नहीं आ रहा है, आपका आवाज नहीं आ रहा है। रंजीत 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 रुकिए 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 भाई रंजीत, अरे आप तो बोले जा रहे हैं। नॉर्मली जब भी हम जाएं तो लोगों से ये बात करें कि हमें मतलब लोगों का ख्याल रखने वाली बात सोचे थे और बाद में वो क्लाइंट आपको रेफर भी बहुत सारे लोगों करते हैं, तो ये मेरे को बड़ी अच्छी बात लगी कि जब भी कभी कोई भी क्लाइंट को मतलब मिले तो उनको उनकी कोई समस्या है फाइनेंशियल से रिलेटेड उसको हम जरूर सॉल्व करें, तो ये एक अच्छा बात रहता है। बाकी एक जो अभी ये 3 दिनों का जो हमारा सेशन हुआ इसको भी मैंने एक जगह यूज किया। अभी एक उनके सिक्रेटरी थे, उनका फोन आता था, मैंने एक बार उनको सिर्फ समझाया था और वो बोलते मेरे पास पैसे नहीं है। मैंने उनको यही बात बोली कि मैम आज आप बोल रहे हो पैसे नहीं है, क्या आप 5 साल बाद भी यही बात बोलोगे कि पैसे नहीं है? मैं आज आपको समझा रहा हूँ और आपको ये बात समझनी चाहिए। तो ये है सर मेरी लर्निंग। हेलो, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, अति सुंदर। और एक दो चीजें और भी सर बड़ी अच्छी हैं कि ये जैसे देखो अभी ये मोहता सर जैसे बंदे हम लोगों को यहाँ पे एक प्लेटफॉर्म मिल रहा है जहाँ पे सभी लोग मतलब पॉजिटिव लोग हैं, तो मैं तो इसको ज्वाइन करके मैं बहुत हैप्पी भी हूँ कि मुझे एटलीस्ट की एक अच्छे मतलब फैटेंटी के लोग मिलते हैं जो यहाँ पे आपको मोटिवेट और आपको एक देखने को मिलता है कि कितने लोग आगे बढ़े हुए हैं और कितने बढ़िया तरीके से लोग काम कर रहे हैं। और जो ये आपके इन्फ्लुएंसर टूल्स है ये सारे बहुत जबरदस्त टूल हैं जो हम लोग डेफिनेटली यूज करेंगे और बहुत फायदा होगा हमारे लिए। मैं तो इसको बहुत बढ़िया लर्निंग के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना चाहता हूँ और मैं इसको करूंगा अभी सारी चीजों को। तो ये बात है सर हमारे तरफ से, बहुत बहुत बढ़िया। एंड दिस इज जस्ट द बिगिनिंग। ये बहुत सारे लोगों का मतलब जो लोग अपने आइडिया शेयर करते हैं ना सर, ये बड़ी जबरदस्त चीज है। मैं तो ये सभी लोगों के साथ मतलब जुड़ के रहना चाहता हूँ क्योंकि इसके थ्रू आप बहुत अच्छे लोगों के साथ मिलते हैं, जैसे आप हो गए, बाकी आपके टीम के लोग भी हो गए, ये जितने लोग मेंबर भी हैं, तो यहाँ पे लोग पॉजिटिविटी शेयर करते हैं तो एक मतलब पता चलता है कि बाहर भी कितना बढ़िया लोग काम कर रहे हैं, तो ये बड़ी अच्छी बात है। कहूंगा ये तो अभी शुरुआत है, पिक्चर अभी बाकी है। चलिए और एक हमारे नेक्स्ट जलंधर से हम लोग जाते हैं कलकत्ते की तरफ। कलकत्ते से हमारे दो जन हैं, राजीव लोचन घोष और उसके बाद नवीन भंसाली। अरे ये बहुत अच्छा किसी ने लिख के दिया है, राजीव लोचन घोष। हेलो, गुड इवनिंग। गुड इवनिंग एवरीबॉडी। हेलो, यस यस, गुड इवनिंग, वी कैन लिसन टू योर वॉइस। बोलो, बोलिए। ठीक है सर, मैं एक्चुअली 2002 से बिजनेस में हूँ। आई एम स्टार्टिंग विद कोटक लाइफ इंश्योरेंस। तो दैट टाइम कोटक लाइफ इंश्योरेंस सेल करने जाता था तो कोटक फिल्म बोलता था आदमी, ठीक है। तो उसके बाद वी आर मेनली फोकसिंग इन कोल्ड कॉल। तो उसके बाद 2-3 चीज ऐसे अभी तक मैंने ऑलमोस्ट 20 इयर्स हो गया। तो मैं 2005 में एक फैमिली में सालकिया में हावड़ा में गया था, उनको मीट किया था। तो उस टाइम 4000 का एक इंश्योरेंस प्रीमियम, नॉन लाइफ इंश्योरेंस, नेशनल इंश्योरेंस का प्रीमियम सेल किया था। तो उसका टाइम उस बंदा से बात होते होते थे, उनको रोया था, उसका सिचुएशन ऐसे था, फाइनेंशियल सिचुएशन ऐसे था, उनको रोना आ गया। तो आज का दिन में उनका एक लड़का RBS में, रॉयल बैंक ऑफ स्कॉटलैंड में काम करते, एक लड़का अमेजन में काम करते। तो आज भी
वो बंदा जब उसका अच्छा टाइम आया तो उनका खुशी से रोया मेरा सामने, और आज भी उन्होंने, उनका बड़ा लड़का जो है बॉम्बे में सेटल है, छोटा लड़का हैदराबाद में है, और उन्होंने भी खुद भी यहाँ से शिफ्ट होके हावड़ा में चला गया, मने उमर गांव को गुजरात चला गया। कोई भी दो दिन पहले भी फोन आया था, राजीव भाई ये इन्वेस्टमेंट करना है, लड़का लोग भी कुछ भी हो अगर 2000 का इन्वेस्टमेंट करता है तो मेरे से पहले पूछ लेता है राजीव भाई क्या करना है, किसको करना है। उस बंदा छोटा बंदा का फोन आया था, राजीव भाई 20,000 का SIP करना है, क्या क्या करना है बोलिए, मेरे को 2 साल बाद शादी करना है वहां पर लगेगा, और क्या क्या प्लानिंग आप बोलिए किस हिसाब से होता है। तो ये चीजें मैंने फील प्राउड जो अच्छा लगता है, और ऐसे भी मैं 2013 से और फाइनेंशियल प्लानिंग करके ही बेचता हूँ। जो मेरा जो आज का जितना क्लाइंट है 98% क्लाइंट फर्स्ट टाइम इन्वेस्टमेंट इन म्यूचुअल फंड, वो भी स्टार्ट हुआ था मेरे थ्रू से। तो ऑलमोस्ट एवरी मंथ मैं 8-10 नया KYC बनाता हूँ आज भी, ठीक है, नया कस्टमर जो है, ठीक है, टिकट साइज बड़ा नहीं है, लेकिन क्या है आज भी जितना क्लाइंट है 95% मैं मेरा साथ भी अभी होल्ड कर रहा है, मैंने कहीं गया है नहीं। जो पहले मोहता जी बोला था रिलेशनशिप, मैंने पहले जब था ना 2002 से साल में 3-4 बार सब क्लाइंट को SMS भेजता था, जैसे न्यू ईयर हुआ, बंगाली न्यू ईयर हुआ, हमारा दुर्गा पूजा का बाद हुआ है, तो ऐसे भेजता था। तो बोलता है राजीव दा का कोई खबर पता नहीं चलेगा, तो ऐसे बहुत सारा क्लाइंट फोन किया था, काम भी नहीं हुआ है, लेकिन फोन भी आता दादा आपका SMS नहीं आया, तो हमको आपका SMS नहीं आया, दैट मीन्स ठीक है। तो ऐसे चलता था, और अभी भी बहुत सारा क्लाइंट है जो अचीवमेंट है, क्लाइंट लोग पैसा उठाने से पहले पूछते हैं राजीव दा मेरे को इतना पैसा चाहिए, हम 2 महीने बाद वापस कर दूंगा, या 50,000 या 1 लाख या 5 लाख रुपीज चाहिए जो 2 महीने के बाद 6 महीने के बाद हम वापस कर दूंगा, क्या हो सकता है, क्योंकि प्लानिंग करके दिया है। तो बहुत सारा ऐसे भी क्लाइंट है जो फाइनेंस पार्ट आपको ऊपर छोड़ दिया, मैं अपना जो हॉबीज है उनका साथ में मैंने निश्चिंत होके जा रहा हूँ। तो एक्चुअली कौनक सर आप जानते भी है, एक्चुअली 2013 से मैं राहुल रॉय का साथ थोड़ा अटैच हुआ था, तो उस टाइम फाइनेंशियल प्लानिंग उनके साथ सीखा था, तो अभी उसका मॉडिफिकेशन भी हो रहा है, एडवांस भी हो रहा है, तो ये जानने में ये मेरा लर्निंग है और अच्छा भी लगता है, और ये भी तो ये सब आपका सब जोड़ के और फाइन ट्यूनिंग हो रहा है सबका चीज। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस, वेरी इंस्पायरिंग, कीप डूइंग। वही रिलेशनशिप इज अगेन द की, यहाँ भी एज वी ऑल कैन सी एंड रिलेशनशिप हैज वर्क। नेक्स्ट इज नवीन, नवीन इज ऑल्सो फ्रॉम कोलकाता। या नमस्ते सभी को, मेरा नमस्कार। हेलो, यस यस बोलिए नवीन, बोलिए। हाँ बेसिकली देखिए, अभी जैसे मैं दो चीजों के ऊपर रिसेंट का जो मेरा एक्सपीरियंस है वो शेयर करना चाहूंगा आप लोगों के साथ में। जैसे सुरेश जी ने जो एग्जांपल दिया था उसी को मैं जस्ट एक अपने जो पुरानी दो कहावतें हैं उसको लेके मैं बात करूंगा। एक अपने जो बोलते हैं ऑनेस्टी इज द बेस्ट पॉलिसी, एंड दूसरा जो है कि भाई जो दिखता है वही बिकता है। ये दोनों बातें आप लोगों ने सुनी होगी मतलब बहुत बार। सो पहला जो एक्सपीरियंस मैं बताना चाहता हूँ, मैं 2007 में मेरा एक मेटलाइफ का एजेंसी था, सो उस टाइम मैंने क्लाइंट को पॉलिसी सेल किया था। उसके बाद वो दूसरे सिटी में शिफ्ट हो गए, फिर इंडिया के बाहर भी थोड़े दिन उन्होंने जॉब किया, एंड रिसेंटली वो वापस इंडिया में आए। इन बिटवीन उनसे क्या था मेरा, मैं कोशिश करता हूँ हर एक क्लाइंट से सब तरीके से टच में रहने का थ्रू मोबाइल। तो एक तो क्या होता है, देखिए मोबाइल नंबर हमेशा अपना सेम रहने से एक एडवांटेज है, कभी भी आपको क्लाइंट वापस से कनेक्ट कर सकता है। सेकंड है आपका थ्रू सोशल मीडिया, हर एक क्लाइंट के साथ आप कनेक्ट रहिए। तो वो क्लाइंट ने मेरे को सोशल मीडिया पे मैसेज भेजा कि भाई रिसेंटली मैं वापस इंडिया में आ चुका हूँ 2-3 साल से, एंड एक बार तुमको डिस्कस करना। बीच बीच में कभी उनका व्हाट्सएप पे मैसेज आता था भाई यूलिप पॉलिसी है, क्या करना चाहिए, फंड स्विच करें कि नहीं करें, तो रेगुलर उनको अपडेट्स मैं देता रहता था मतलब। अभी रिसेंटली जैसे अपना सबके लिए एक जो डर है मतलब सब एडवाइजर्स के लिए कि डायरेक्ट, और डायरेक्ट में सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म सबको जानते हैं जीरोदा। सो रिसेंटली लास्ट 2 साल से वो क्लाइंट जीरोदा के साथ म्यूचुअल फंड भी कर रहा था एंड जीरोदा के साथ स्टॉक ब्रोकिंग का काम भी कर रहा था। बट क्योंकि उसने ये जो देखा कि भाई ये बंदा ऑनेस्ट है, रेगुलरली मेरे से बात कर रहा है, अब इसको कमीशन नहीं मिल रहा तब भी मेरे को हेल्प कर रहा है, सो उन्होंने रिसेंटली वापस से जो जीरोदा का जो मेरे साथ भी डीमैट अकाउंट खोला एंड जो म्यूचुअल फंड की SIP जो थी वो भी मेरे साथ चालू की उन्होंने जस्ट बिफोर लॉकडाउन मतलब मार्च महीना में।
सो इससे मेरा लर्निंग ये रहा था कि ऑनेस्टी इज द बेस्ट पॉलिसी. अगर आप ऑनेस्ट हैं, क्लाइंट से रेगुलर अपडेट में हैं, उनको सही एडवाइस कर रहे हैं, तो क्लाइंट घूम फिर के आएगा आपके पास में, क्योंकि हर एक बंदे को सही आदमी चाहिए काम करने के लिए. सो डायरेक्ट से डरने का नहीं है, अपने साथ कनेक्टेड रहिए. सेकेंड जो एग्जाम्पल जो मैं बोल रहा था कि जो दिखता है वही बिकता है. सो मेरा क्या हैबिट है, एक मैंने सब क्लाइंट्स लोग का व्हाट्सएप में ब्रॉडकास्ट लिस्ट बनाया हुआ है, जो कुछ क्लाइंट्स भी हैं प्रोस्पेक्ट्स भी हैं, तो अलग अलग करके मैंने ऐसे ब्रॉडकास्ट लिस्ट बनाया है. सो मैं क्या करता हूँ, जैसे अगर छोटा सा मैं कुछ भी सर्टिफिकेट मैं अचीव कर रहा हूँ या लाइफ में कुछ भी मेरा हो रहा है, अच्छा मैं कर रहा हूँ, तो जो बोलते हैं ना सुख दुख शेयर करते हैं, तो क्लाइंट भी अपने एक बोलें तो एक्सटेंडेड फैमिली है मतलब. सो मैं उनके साथ शेयर करता रहता हूँ कि भाई ये मैंने अभी ये सर्टिफिकेट अचीव किया है, ये मैंने अभी ये किया है. तो जस्ट एक आपको पता है आज से HDFC लिमिटेड की रेट कम हो गई है, मतलब उसी से रिलेटेड एक्सपीरियंस है कि एक अपने आप को अपग्रेड करते रहिए, जितने भी टेक्नोलॉजी आ रही है उसको अडेप्ट करते रहिए, जितना जल्दी आप अडेप्ट करोगे आपके लिए उतना अच्छा है. सो क्या हुआ, क्लाइंट मेरे साथ म्यूचुअल फंड करते थे, बट उनका FD का काम कोई और देखता था. बट रिसेंटली जैसे उनका अब ये था कि 2 दिन बचा हुआ है, इंटरेस्ट रेट चेंज होने वाला है, उनकी वाइफ को इन्वेस्टमेंट करना था, तो क्लाइंट ने मेरे को फोन किया कि नवीन मेरे को ये FD का इन्वेस्टमेंट कराना है, आप करवा दोगे क्या? मैं बोला हाँ सर करवा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है. इनफैक्ट रिसेंटली मैं मेरा HDFC का उतना काम हुआ नहीं था, बट मैं बोला ठीक है. इमीडिएटली मैंने HDFC का सब डिटेल्स चेक किया, कैसे होगा ऑनलाइन, पूरा अपडेट देखा ऑनलाइन इन्वेस्टमेंट कैसे होगा नहीं होगा, एंड क्लाइंट को मैंने प्रोसेस जो था गाइड किया कि सर ऐसे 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 करके होगा. सो वंस कल इनफैक्ट परसों वो डील कम्प्लीट हो गया, एक अच्छा अमाउंट मेरे को मिला FD के अंदर में. सो क्लाइंट जब कम्प्लीट हो गया पूरा, तो उन्होंने फिर मेरे को जो बोला, मतलब वो मेरे लिए भी एक ये था कि चलो क्लाइंट का क्या थॉट प्रोसेस है मेरे बारे में, तो बोला कि मैं वाइफ को रेगुलर बोलता था तुम्हारे बारे में कि भाई ये बंदा सही है, रेगुलरली अपडेट कर रहा है एंड टेक्निकली सेवी है, तो अगर ये तुम्हारा ऑफलाइन FD होगा नहीं, अभी बंद है सब ऑफिसर, अगर तुमको कराना है तो उनसे कराना पड़ेगा. सो ये जो चीज था कि उनको पता था कि ये बंदा टेक सेवी है, ये करा सकता है, तो उन्होंने मेरे को अप्रोच किया एंड वो मेरे को बिजनेस मिल भी गया, जैसे जो मेरा पाइपलाइन में था भी नहीं मतलब. सो मेरा यही 2 रिकमेंडेशन सब लोगों से रहेगा या शेयरिंग जो है, जो पहला मैंने जो सीखा था कनेक्ट सर से ही सबसे पहले अपना करियर का स्टार्टिंग में, ऑनेस्टी इज द बेस्ट पॉलिसी. सेकंड चीज, आपका जितने भी अपग्रेड करते रहे अपने आप को नॉलेज वाइज भी, जितने भी कोर्स है सर्टिफिकेट है जहां से अपॉर्चुनिटी मिलता है AMC से या अदर प्रोफेशनल जहां से हो रहा है वो अपडेट करते रहे. सेकेंड चीज है टेक्नोलॉजी को अडेप्ट कीजिए, डरिए मत, टेक्नोलॉजी अपनी फ्रेंड है, अपने को हेल्प करेगा बिजनेस को ग्रो करने में. थैंक यू. वेरी गुड नवीन. अभी ने अभी कुछ दिन पहले एक सेशन लिया था फेविकॉल का मजबूत जोड़, हाउ कैन यू मेक योर क्लाइंट लाइक कीप अटैच्ड विद यू लाइक अ फेविकॉल, सो दैट वाज रियली गुड. चलो गुड, थैंक यू नवीन. नेक्स्ट इज वरुण मित्तल फ्रॉम गाजियाबाद. वरुण, वरुण यू आर देयर? यस आई एम हियर. हाँ वरुण बोलिए. अपने शायद ओके ओके दूसरा वाला में करना है क्या? यस वरुण सर आपको आवाज आ रही है? ओके सर मेरी एक मैं एक छोटी सी बात शेयर करता हूँ. एक्चुअली मैं क्या करता हूँ कि फाइनेंशियल प्लानिंग जैसे कि सभी करते हैं, तो उसमें मैं एक छोटा सा काम करता हूँ कि क्लाइंट के नाम की जगह ना उसका फाइनेंशियल प्लान उसके मोबाइल नंबर के साथ ऐड करके और उसकी फोटो पे लगा देता हूँ. जैसे कि जब भी कभी उसका फोन आता है, क्लाइंट का फोन आता है, तो क्लाइंट के नाम के साथ उसके फाइनेंशियल गोल्स दिखाई देते हैं. और सेम मैं तब करता हूँ जब मैं क्लाइंट के पास मिलने जाता हूँ कभी भी, तो उसका अपने नाम के आगे उसका फाइनेंशियल गोल लिखवा देता हूँ कि मान लीजिए 2032 में उसको 4.5 करोड़ रुपए चाहिए, तो 4.36 CR @2032 ऐसा करके. तो इससे 2 फायदे होते हैं, एक तो ये कि क्लाइंट को उसका फाइनेंशियल गोल याद रहता है, दूसरा जब भी उसका फोन मेरे पास आता है तो मुझे उसके बच्चों का नाम भी याद रहता है, क्योंकि उसके फाइनेंशियल गोल में उसके बच्चों का नाम भी दिखाई देता है. तो ये बड़ा अच्छा टूल है जो मैं यूज करता हूँ, मतलब टूल नहीं है ये, एक तरीका है कनेक्ट रहने का. Very nice,
हाँ तो ये है, और बाकी एक छोटी सी चीज और शेयर करता हूँ जो मैंने अभी रिसेंटली ऑब्जर्व करी। मैं इंश्योरेंस वगैरह में भी डील करता हूँ, तो इंश्योरेंस की जो प्रीमियम रिमाइंडर होता है वो ऑफिस की तरफ से जाता था, लैंडलाइन से जाता था। तो इस बार लॉकडाउन था, ऑफिस बंद था, तो मैंने सोचा चलो प्रीमियम के रिमाइंडर्स मैं देता हूँ क्लाइंट को। तो एक क्लाइंट निकला जिसका जिसको मैं टच ही नहीं करा पूरे साल, ना मैंने उसको ब्रॉडकास्ट लिस्ट में डाला, ना उससे कोई कम्युनिकेशन हुआ। उसके बावजूद जब मैंने उसको फोन करने का सोचा, तो मैंने सोचा यार एक साल तक मैंने उससे बात नहीं करी, और अब मैं उससे प्रीमियम की बात कर रहा हूँ, मैंने उससे कोई मैसेज भी नहीं करा, तो ये बड़ा अजीब सा हो जाएगा। पर मेरे को करना ही पड़ा क्योंकि और कोई रास्ता नहीं था। तो मैंने कॉल किया तो उसने मुझे ऐसे रिस्पॉन्स किया जैसे कि वो मुझसे बहुत अच्छे से कनेक्टेड है। तो उसने कहा कि वरुण मैं तुम्हारा व्हाट्सएप स्टेटस देखता रहता हूँ, तुम कबूतर की स्टोरी सुनाते हो, तुम प्लांट्स के साथ कनेक्ट करते हो, तो मुझे बड़ा इंटरेस्टिंग लगता है। तो ये चीज मुझे बड़ी अच्छी लगी कि मैंने कभी इंटेंशनली ऐसा नहीं करा, बट कुछ लोग ऐसे हैं जो आपको ट्रैक कर रहे हैं, जो देख रहे हैं, जिससे कि वो आपसे कनेक्ट बनाए हुए हैं। तो ये एक छोटा सा एक्सपीरियंस था सर, तो ये दो चीजें थी जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता था। वेरी गुड, वेरी गुड। आई थिंक आप you. अगर चाहो ना चाहो, आपके क्लाइंट्स कहीं ना कहीं आप देख रहे हैं, बस उस दिन का इंतजार कर रहे हैं जिस दिन आप उनको कॉल करो और फाइनली आपको पता चले कि वो भी आपको देख रहे हैं। सो एटलीस्ट एक बार वो कॉल की तो आवश्यकता है, बट दे आर वॉचिंग यू, दे आर विथ यू, एंड दे आर समवेयर अराउंड यू ओनली। सो दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। बहुत अच्छी, दोनों ही बातें बहुत अच्छी शेयर की वरुण ने, और वरुण ने तो बहुत सारी चीजें और स्पेशलाइज कर ली है। हमारे वॉलेटिलिटी कोच ग्रुप में ही इज वन ऑफ आवर प्रीमियम, कहूंगा मैं, ट्रेनर भी हैं, जो कि मार्केट कैपिटलाइजेशन टू GDP पे इन्होंने बहुत अच्छी रिसर्च भी की है अपने जो नए वॉलेटिलिटी कोचेज हैं, और उनके लिए होपफुली वी विल हैव समथिंग मोर सेशन कमिंग फ्रॉम हिम आल्सो। और बहुत अच्छे से समझाते हैं आराम से धीरे धीरे करके, एंड ऑल ऑफ यू विल अंडरस्टैंड दैट वेरी वेरी वेल। सो वेरी नाइस वरुण, बहुत अच्छी आइडियाज आपने शेयर की, एंड वी रियली लुक फॉरवर्ड कि हम लोग सब इन चीजों को सीखें और अमल करें इन पे। That is really, really nice. Oh, we have now Rajesh Chedha from Goa. He is also joined. So, Rajesh ji, yes, again. Good evening. Good evening. And, before Rajesh speaks, before Rajesh speaks, let me tell you, Rajesh is again. इनके संग ही हमारे वॉलेटिलिटी कोच एयरपोर्ट पे बने थे, और इनके संग हमारा रिलेशनशिप इट्स मोर देन अ डिकेड नाउ, मोर देन 10 इयर्स। राजेश के पास इतनी डेट्स और स्पेसिफिकली टाइम भी लिखा होता है वो जब जिसके संग मिलते हैं, एंड ही इज वन ऑफ एन RIA जो कि क्लाइंट्स को आज से नहीं, ही इज चार्जिंग फीस फॉर लाइक आई थिंक मोर देन 15 इयर्स, एंड क्रेडिट कार्ड मशीन इनके ऑफिस में रहती है जहाँ पे क्लाइंट्स पहले रहती थी, अभी वो डेवलप हो गई है। क्या डेवलप हो गई है वो राजेश खुद बताएंगे, एंड ही इज फ्रॉम अ सिटी कॉल्ड गोवा जहाँ पे ऐसे ही सब कुछ बहुत खुशनुमा है, एंड ही इज इंश्योरिंग एंड ही इज हेल्पिंग हिज क्लाइंट्स, ऑल्दो अ वेरी लिमिटेड नंबर ऑफ क्लाइंट्स, 10-10 करोड़ के इंश्योरेंस प्रीमियम, 70-100 करोड़ का म्यूचुअल फंड AUM, and amazing way of serving the clients and a very unique way of helping the clients. So over to you, Rajesh, please share us one success story or maybe two success stories of how you have made the sales, and so that we all can get inspired. Thank you, Kanakji. First and foremost, I'm learning so much on these conversations. Just now about writing the person's goals on the profile or the photograph, that was wonderful. Suresh Mohtaji's principles and, you know, being in the industry, I would relate. So my ethics and that lecture part entirely resonates with what Suresh Mohtaji said. So it will make my work easier, and I'll directly go to maybe not one, two, but probably 3 such success stories. But I'll brief it like this. First and foremost, bolte hain ki, you know, in one day it doesn't happen. The longer you maintain the relationships, it comes back in abundance. Even when we speak about Warren Buffett, I believe his graph, first 35 years probably was, you know, just almost linear, and it was geometric in the last 10 years or something. You know, it has really shot up. So what has happened is, let us talk about a sailor, a hotelier, and a broker. Now, one of them, a sailor, after 3 days, he's going to go back to the ship because some people have to be relieved. And he called me saying that, Rajesh,
I need to do a COVID test before sailing out. So I guided him. I said, when you call up the hospital, don't say I want to do a COVID test. They all will run away. First, you say that I am a sailor. I've been asked to resume my duty and therefore. And I had a doctor working in the Goa Medical College, a government hospital, who's my client. So probably I sent a message to her. She said that, you know, ask him to come, let me know 24 hours before, kind of a thing. And anyway, to cut the long story short, it was done. And as he was leaving, he was discussing with his wife. So over that cup of tea, both he and his wife decided that they will, in the today's circumstances, they will park some money. So probably one sale has happened. You see, it's a basic conversation where many a times you don't talk about a sale. And this client of mine, he trusts me to the extent that he used to give his user ID and password of his various accounts. And at some point of time during the lockdown, when I was going through my CRM, I canceled it. I put back his mobile number because as per the compliances, it's correct on my part to have it. And he's the person who used to sail on the ships and pay me $500 a year. So whether the dollar rate was 30 rupees, 40 rupees or 60 rupees, that would be the fees. And then I would do all the work for him. Now, a part of the sale could be in a different form, wherein I've been telling most of my clients in this 3 months of lockdown or the situation, empathizing, a lot of spring cleaning happens. Like another gentleman told that how he started doing the renewal calls. So sometimes we realize that we should not forget what brought us to where we are. Let us take a story of MDRT. If I could get first trip of mine to the USA, one of the famed Tony Gordons or something, you know, they came and told me, Rajesh, don't forget what brought you here. So for 20 years, I have not tried to, I didn't try to forget. I may do new styles, but don't forget what brought you here. So this was one takeaway. And as regards the sale of a hotelier, let us say a person who I had done the planning, his concern was that, Rajesh, you're an individual. What is your succession plan? Sometime back, I was silent because he was dealing with a corporate. Until this time, I could tell him, sir, the corporate which you were dealing with, and for 10 years, you just got the same capital and got a few 5 or 6% dividend. Here, we could generate not only a 5 or 6% return, but your principal could at least in 10 years time, almost double. And the corporate that was dealing with, it was a Deutsche Bank, which probably has closed down. So, and the other option is that, yes, my succession plan is in place, because as a RIA, if tomorrow I am not there, the platform which I am doing, you just need to go and ask that, please put me on to another advisor. So you have to give a solution. And why I'm telling this to the story is, this person told me, I've made a will. I'm expecting about 15 to 20 crores. So just let me know how to go about it. Now, as Kanakji, what you said, see, I may not have a very high amount of clientele or a AUM because I've dispersed it in so many ways. But a thought came to me, I would like to share with all my brethren. In this lockdown, be so much positive that get up in the morning and say, who's the lucky person that I will meet today? See that you meet one person. And now I'm sharing it openly. I thought to myself, let me see if I can increase my assets under advice, say double or much more than what it was 6 months back. Now, if you have that philosophy, while everybody is shouting that things are bad, things is closing down, let me tell you, there are hopes. There are restructuring happening. There are people who are exiting out of something. There are people exiting out of their land banks. There are people who are a transaction is taking place. Somebody was in a, now the third story is of a broker, or maybe a fourth story, somebody who is having a family settlement where there is a huge amount of money that is going to be transacted. So the client who's never my client for the last 15, 20 years, I've always been with him. So he says, Rajesh, if tomorrow I get, say, a figure of 5 crores or 10 crores or 20 crores, how exactly we will do it? I said, see, you have always, you don't get a chance once and twice. You frittered away all your family jewels. Now is the time where you have to be conservative. So it's better that the first earnings, you come to me. And from there, you start having a certain regular income. He was so happy that the settlement was a family settlement.
So his mother was involved. So mother also said that, yes, you know, I'm also getting the same equal amount. So I think me and my son will do it together. So sometimes when you involve the family, you know, that one becomes two and two becomes a multi-bagger. That is one way of the thing. And the third is, today morning I had a talk with one of the brokers, and I had not known him, but his cousin knew me 20, 30 years back when we were in some common area of Bombay, and we reconnected, and they wanted to open a branch or something in Goa. Now, as a sales part, in the conversation, see, it is like they were of the BNI, and I remember being associates and givers game. So I said, what you need, you tell me. This part aside, how has your thing? And then in that conversation, it happened that one or two of their dealers, because he had to be in the dealing room because they were affected in Bombay of COVID. So I said, do you have a COVID policy for your team? And if there are financial challenges, maybe for 500 rupees, you can get a 50,000. And if you pay 1,000 rupees, you can get for 3 lakhs. And immediately that was a striking point where he said, I have 7-8 branches, I have so many this. I was yet to meet somebody who's like a financial doctor for me. And we are together, and we believe in this principles of trust and these things. So these were the things. Now, I would hand over back to Kanakji, because you have a better way of, you know, polishing what I have told you. So the takeaways, if you could share. Absolutely. Phenomenal. Phenomenal sharing, Rajesh. I think it's every time a new learning from whatever you share with everyone. And this too is something like that. So be there with your clients. Jude rahiye, lage rahiye. And the best part, no, remember the first slide on the selling skills, we had 16 boxes. And I told that how many boxes all of us can see. Most of them told 16, 17, 20, 25. But actually, if you see within, there were 30 boxes. So I think this is one best example, the practical example, wherein, you know, he was looking at one client. But with that one 20 crore client, his mother also is again a 20 crore client. So he's actually doubled. So within a client, there are so many clients and so many people we all can actually see. So these are like real facts and real stories, which is there coming in front of us. I think we are blessed to have all this company together and learning from each other. So that's amazing, amazing, very, very nice. I think next is Vijay Daga. He's from Odisha. He wanted to share something. Vijay, you can unmute yourself. Vijay. Yes. Yeah, Vijay, please. Hello. Yeah. You were supposed to. Yeah, myself, speak. Vikash. Sorry, Vikash. Yeah, Vikash. Hello. Yeah. Am I audible? Yes. Yeah. I'm just sharing one thing. I came back from Kolkata to Odisha to set up my own business for, entire financial planning and everything, wealth management, in 2013. When I came back from Kolkata after, some of the mishaps, financial mishaps within the family, and I came back to almost ground zero, actually. And from there, I started. Nobody was known to me in this particular city, and I started providing service to the people. The first client which I came across, admission of her child, girl, in Paris for hotel management courses, chef course, and he was not getting the platform to do all these things. And he came across so many bank money. Almost half of the town is owned by him as far as real estate is concerned. He's having about 5 years of property as of today, only real estate. So in that case, he was not getting the platform for getting his girl admitted. And then I came across to him, and he told me then, why, because you can help me out. I said, okay, fine. So I just came across to my Axis Bank banker, wherein I had transferred the Kolkata account to the Jharsuguda account on my own. And I had a good rapport with him. So I told him that, can you do it for me? If we can be arranged, then most speed hotel management institute for getting a safe course for a 9-month duration. And course fees was pretty huge, actually. And the customer was not having the account in the Axis Bank also. So
in that case, I facilitated him. And it was done within Tuesday. I mean, it was a Saturday and the work was done within Tuesday and she got admission. And they were all, I mean, very thankful to me because I was not having any personal relation with that client. I only came across with the client for that particular deal only. And after that, they came across with so many things. I mean, shares, mutual funds, everything. I got into liquid funds also. They were not new, not new to mutual funds. Very new to mutual fund actually. They were not knowing except FDs. So FDs are real estate. So I introduced them to mutual funds by a liquid fund, low duration fund, sort of that. And when they got the income to the extent of 9.5% in the 2014-15 years. So they got, pretty enthused. This is such kind of a return which is I'm getting without FDs, without locking the funds, and I'm getting the funds within a day. Whenever I'm the fund is required. Today as of day, I'm managing 5 crores for him, actually, in such a city. Very good. That is really, really nice, Vikas. Very nice story. Again, one thing is proved that if you are a problem solver, at some or other point, kahin na kahin, agar aapne kisi ki koi problem solve ki hai, toh that will come to you in a beautiful way many, many times, and that is going to be very, very helpful to all of you. Yes, so that way it is very, very nice. So family is asking for any advice whatsoever. I mean, in this kind of scenario, everything, whatever they do, they ask for me, actually, before anybody. Okay. So that is the thing I've been faithful for him. Good. Very good. Yeah, thank you. So next we have Saurav Jain. Saurav has been doing a lot of IAPs online, digitally, volatility game, financial wellness programs. Or kis tarike se Saurav ne, he has actually converted 80 clients sitting in the Zoom session. After that, converted all of them and some of them now, and most of them again getting converted into clients. Kaise kiya aapne? Lot of you, Ajmal, you had this question ki sitting at home, how you can do sessions and how you can do. So Saurav will answer that. Saurav, over to you. Hello friends, how are you? Really great to connect with you after a long time. What we thought basically, once the lockdown happened, first thing what we did, probably, in our app, we were not having the KYC. What do you call that, onboarding, onboarding KYC. The first thing what we did basically, with our vendor. So in our app, we embedded the KYC being mapped. So started doing sessions, with some of the corporates. So in last 3 years, basically what I did, I have done sessions with few of the corporates in Calcutta and maybe in Bombay, Delhi. So I started approaching them. Because of this COVID situation, they might want to review their portfolio and they might want to basically understand how they should deal with a certain scenario. So, I started off with those same basically old corporates whom I have touched base probably 1 year, 2 year, 3 year back, and the journey started from there. So we did with sessions with Polar India, with Cone Elevators, with Dabur, as we have done before. So we just approach the same HRs or, the same concerned person that we want to do the sessions. And slowly we started off, with doing an IAP with 50, 60 people. So once, people again saw me, probably once I was there in their office. So again, when I did the session, though, some of the people, they were again able to recall me that, yes, you came to our office. So this strengthened the association between them. Like I remember we did one session in Ranchi with Cone Elevators probably, 4-5 months back. So we did not get much response out there. Probably only one or two clients we got. But yesterday I got a call from a person that, 15 days back we did the session. Yesterday I got a call that, you did a session. So we would like to start our investment with just 1,000, 2,000 rupees. So can you just help us out? So that's how, we try to do probably, one session a week with the corporates basically, and maybe, with some of the other organization. And once the session got over, we used to give them a call. We used to send them WhatsApp that if you want to get your portfolio review or probably anything, we would be happy to help you. So that's the entire process, we did. And one thing which I said that, we also ensured that, our app is fully automated. So if a client
just downloads your app, he should be able to do your KYC online, and then he should be able to proceed with the transaction. So the few things were missing probably in our system. So we fixed, first we initially fixed those things, and then we started approaching, you know, all our clients. And then some of the HRs also referred us to another HR. Like I was happy to do session with the HR of, Lafarge Holcim. Like they are one of the largest company, largest cement manufacturer in the entire Asia. So that HR approached me. She got reference from some other HR and I was able to do session for her. So it's just that, you know, you need to start. Probably, you know, maybe you know a company or probably in any organization which has 30, 40, 50 people, you can just start and, you know, just sharing that, you know, maybe you want to do a session related to market update. So what I told them that, you know, I don't want to do anything on financial planning as such. So what I told them, I want to do session on market update, like what has happened in the current market scenario, how they should do that. Wo discussion start karte hue and then gradually, you know, you build them and take them to the financial planning process. So that's how, you know, the entire journey started off. Probably, you know, it took us probably 15 days, 1 month time to structure all the things. And then probably now we are trying that, you know, at least once a week, we try and do one session with any of the corporate. Good. So that is interesting. And Saurabh is getting very good results. And I'm sure this will continue. And things are going extremely, extremely well. So who else is next? Mr. Daruwala, you will speak something. You, I think you have a huge experience. Why don't you share something? Sure. Mr. Yazdi Daruwala. Yeah. Yeah. Please share something. And yeah, after that also. I have started this journey. I was a medical representative at Glaxo previously. I have started this journey after I left the job because I was investing first. I started investing and then I got started getting returns on my investments, which was equivalent to my salary. Okay. So then I left my job and I was leading a retired life like that at 36 years of age. Then my friends asked me, what are you doing? You are just sitting. Why not start advising? So that's when I started my journey for the advisory. I took the ARN number and all that. That was... And after that, there is no looking back. Good. And after, yeah, in this lockdown, I had just met one person at the mall who was selling at this thing at the ground floor outside the premises. So I just gave him that, why don't you invest something in liquid funds? So in this lockdown, he invested around 10,000 rupees. Thank you. Hello, good, good, very nice. So that is there, which means the active income and passive income, when your that became equal, that actually inspired you to do the same thing for so many more people. Correct. So I think Robert Kiyosaki in live example over here. So thank you, Dr. Daruwala. It's good, really nice sharing. So certain things, no, sometimes when we read, we think, no, somebody has written, kisi ne likha hoga. But when you listen to them, no, practically like this, it really, really makes a lot of sense. And we can actually connect it more better than what else is there. So I think that was the reason after learning all these things, no, maybe selling skills, a lot of techniques, NLP things, we all have heard and learned. But I think, no, when you share everything, no, like this, I think that gives a much, much, much better idea. So next is KR Vishwanathan. K.R. Vishwanathan is from Hubli, which is a city in Karnataka. And he and his partner, they are doing extremely good business, not very old. And Vishwanathan really, really looking forward to do great things in his life. So over to you, Vishwanathan. Hi, everybody. Thanks for giving the opportunity. Mine is only two words. One is knowledge is a key. And keep proof. I mean, before advising anybody,
or giving any investment advice. We have to invest some and we have to keep some records for a proof purpose. So in the bad situation also, we will continue. In a good situation also, we will continue. The NAV fluctuation, how it will be helped to the creator value. To where we can a live record, we can show it out to convince them and get the things to be done on it. And as much as possible, so whatever the general information, whatever you are keeping, it's as a small sales kit. And it's not meaning that we have to keep in the document or hard, not like that. You can keep nowadays, it is in a mobile also. So in a mobile also, we can keep a small sales kit. So it is my one secret of this. The second is the one amazing, this one, sir, to be frank, in my life, I cracked one HNI. So I went, he is my own city, and I know his net worth is more than a 2 to 3 crore. And I directly went and did a cold call. I mean, before going there, I influenced with my one of my known persons. So I got your number from so-and-so person and he's advised to me to meet him. Then I went there and I sit with him and I discussed around half an hour's time. And after that, because of the reference person or maybe or something, he is ready to give us 50,000 rupees into ready to invest. See why I'm telling the knowledge is such. So I have shared all the knowledgeable things with him. And end of the this one conversation time, Vishwanath, we will invest 50,000. I know his net worth is more than a 2 to 3 crore. So it is a shame. The second thing is, see, if we are taking a 50,000 rupees from him, we will not give you the service in that quality of it. Then directly I told him that, sir, please don't mind. I came to here to give a information to you and what I am doing and how I am serving the clients. Then for a 50,000 rupees, if I'm taking your checks also, I may not be given that kind of a better service to you. So what I will do is, my friend is also doing the same thing. He will do the business, I mean, investments on behalf of me. And I will suggest you the funds to you, where you have to invest and what has to be. Then casually, we will take it some other discussion. We will come back. Before touching to my home, I received a call from that. Vishwanath, please come to my office. Then I went to his office and I have checked all his chitta, kata, pura code. Then I came to know that he is having around 15 numbers of a policy. And he is not very old also. He is a business guy. He knows how to generate the money in that. Then I have given the confidence that I am the manager, I am the skilled person, I know how to do and when to do and how to manage everything. Then he realized that he is not ready to accept the 50,000 rupees. Then I given a total goal planning or maybe the financial plan. Then I told him the same way how you introduced. Feel found fine. This one, to be frank, I attended your session, same thing in Belgium, in the same thing which is done in Malaysia. At the time, I learned this from you. Thank you for this information. And the second day, I got a call, I could able to crack the same 75 lakh rupees initial check, and the second thing is 1 crore 50 lakh rupees total. Office in that major is liquid. Yes, I am accepting it is liquid fund is over, but the equity is less. But HNI, my humble request to everybody is, we are whomsoever it may be the brilliant person. Why I am telling you the knowledge is the key again is the for HNI clients and the big guys, as they know how to make a money. We are only the manager. We have to safeguard. We have to at least. We have to get at least FD plus 1 or 2%. It is more than enough for them. So we can get a business in the reference by if we're doing this.
Thank you. Thank you so much. Thank you so much, Vishwanathan. Good that you attended the session and it has helped some way. I was not aware, but again, good you are using it. Somebody can use whatever technique is there. I think nothing greater than that. And I wish you more and more success in the coming days. So next is Pankajji. Pankaj Gera from Delhi. And then Deepak Khandelwal from Jaipur. Pankajji. Hi. Yeah. Thank you. Thank you, Kanakji, for giving me this wonderful opportunity. I just like to share, just to share my background. When I left and became a full-time, we started as a part-time kind of a business, and my wife started, we started as an insurance advisor. And from then we moved to mutual funds in 2004. And in the very first year, we did MDRT, and that is how me and Kanak got together in ICICI Prudential, and that's how we came to know each other. So, but what company did, one of the big, I would say, mistake from their side, they helped us to do CFP, Certified Financial Planner. That actually made me realize that, insurance basically logon ko kaatne ke liye hota hai aur usme zabardast karte hai, and then we moved into the mutual fund industry. So 1st January 2010, when I left my job and became a full-time advisor, I was the heading Havells ka CFL vertical hai, usko main head karta tha. My salary in 2010 was 30 lakh rupees. So jab main chhod ke aaya to hamare pitaji bolte, beta pagal ho gaya hai, aap kya karoge, kaise karoge. So he could not believe that I left such a high paying job to start the insurance. Aur baad tak bhi unko kai bari poochte the, beta paisa kama raha hai ki ho raha hai ki nahi ho raha, and koi paisa chahiye to nahi aapko, because as a parent they are concerned about us. So I still very fondly remember it. तो जो हमारी जर्नी शुरू हुई उसके अंदर इनिशियली एक सबसे बड़ी बात रहती है कि क्लाइंट का आपने कितना हेल्प किया. सो ऑल ऑफ अ सडन आई रिसीव्ड अ कॉल फ्रॉम वन लेडी, एंड शी इंट्रोड्यूस, पंकज जी आप मेरे को, आपको ध्यान नहीं होगा, मेरी एक बहुत छोटी सी इन्वेस्टमेंट आपके साथ चल रही है. 2008-09 शी हैड इन्वेस्टेड सम मनी, अबाउट पैसा उसने इन्वेस्ट किया था, 25,000 रुपये उसने छोड़ दिया था, छूट गया था बोलिए. तो सो शी सेड कि आपने ना, मैंने जब इन्वेस्ट किया था तो आपने मेरा पैसा उस टाइम मुझे जब चाहिए था आपने निकाल के दे दिया था. यू नेवर क्वेश्चन्ड एनीथिंग. आपने, हमने, मेरे बेटे ने बाहर पढ़ने के लिए जाना था, आई नीडेड मनी दैट टाइम, तो उन्होंने, आपने मुझे उस टाइम पैसा निकाल के दे दिया था. एक छोटी सी इन्वेस्टमेंट 25,000 की पड़ी रह गई थी. तो अभी मैं रिटायर होने वाली हूँ, अब अगस्त के महीने में मैं रिटायर होने वाली हूँ, एंड आई नीड टू डू माई रिटायरमेंट प्लानिंग, मैं चाहती हूँ. तो आप कैन यू हेल्प मी. तो मैंने कहा आपको कैसे हो रहा है, बोलते थे आपकी जो मेल आती थी वो मेरे बेटे के पास जाती थी, एंड माई सन्स रिकमेंडेड कि इन्होंने आपके उस टाइम भी हेल्प की थी, और आज आपकी जो 25,000 रुपये इन्वेस्टमेंट है वो 1,10,000 रुपये पहुंच चुकी है, 1,20,000 तक गई थी, इट मल्टीप्लाई बाई 4 times. अब 25,000 रुपीज बहुत छोटा सा अमाउंट था. तो आई वॉज दिस थिंग सरप्राइज कि ऑल ऑफ अ सडन इन द मॉर्निंग आई एम गेटिंग अ कॉल, वो भी एक अननोन नंबर से. आई हैड समहाउ उसने नंबर वगैरह बदल दिया था, तो हमारा कॉन्टैक्ट खत्म हो गया था. So by and now she is wanting to invest more than 1 crore. She is wanting getting her income of unko chahiye. So what really strike me was ki jab usko paisa chahiye tha humne koi unko rukne nahi kiya, uska paisa lagaya tha, wo bhi us time maine debt mein lagaya tha, because short term paisa chahiye tha, bachchi ke education ke liye chahiye tha, humne koi risk nahi liya tha. जब उसको चाहिए था उसको तब पैसा मिल गया. वो चीज आज तक उसको याद रही, एंड आफ्टर 10 years व्हेन शी इज रिटायरिंग, शी इज गोइंग टू गेट रिटायरमेंट कॉर्पस. उसने इंडिकेट किया है कि दिस कैन बी मोर, बट आई नीड टू क्रिएट एन इनकम फॉर 1 lakh rupee पर मंथ, एंड शी इज कमिंग बैक टू. सो वन थिंग इज, इफ यू आर सो, अगर हम कस्टमर सेंट्रिक रहते हैं, अगर हम कस्टमर की नीड को समझ करके उसका सॉल्यूशन देते हैं, तो दे विल कम बैक टू अस, देयर इज नो डाउट अबाउट इट, दे विल नॉट कम बैक टू, एंड they will come back in multiple fold mein aate hain. So only thing is that we need to understand, be there with him, and jab bhi uske hota hai, ab in abhi current situation ke andar, I don't know how many of us have been affected by Franklin crisis. I have many of my investor who have been impacted by the Franklin crisis. Ek aur hamara customer tha jiska humne ELSS mein investment kiya tha. Unfortunately, he fell down, had went into coma, and I was trying to reach to the family. I didn't have the wife's number. Ek aur mera hi rahega,
कि प्लीज ऑलवेज कलेक्ट द नंबर ऑफ द नॉमिनी, बिकॉज कई बार क्या होता है उसने इन्वेस्टर ने अपने नॉमिनी को नहीं बताया होता. अगेन ये लास्ट वीक का बता रहा हूँ. सो आई वॉज उसका किसी तरीके से मेरे नंबर निकाला एंड द लेडी डिड नॉट आंसर माई कॉल. आई सेंट अ मैसेज कि आपके हस्बैंड ने मेरे से ऐसे इन्वेस्टमेंट किया था एंड आई एम होल्डिंग दैट इन्वेस्टमेंट, प्लीज कॉन्टैक्ट. अब कई बार ऐसी फ्रॉड कॉल आती है तो नॉर्मली दे वुड दे मे नॉट स्टिल यू नो कॉन्टैक्ट यू. एंड सो शी अप्रोच्ड वन ऑफ दी माई अनदर इन्वेस्टर फ्रेंड जिसके रेफरेंस से उसका हस्बैंड ने मेरे को अप्रोच किया था, हमने इन्वेस्टमेंट करी थी. रात को 10:30 बजे मेरे पास फोन आया एंड नॉर्मली 10:30 हम कभी फोन उठाते नहीं है, बट बिकॉज की फ्रैंकलिन की क्राइसिस थी वी आर टेकिंग अ फोन कॉल इवन एट 10:30 इन द नाइट. 10:30 11 o'clock पे भी नहीं आता है बिकॉज आई अंडरस्टैंड कि इस टाइम इन्वेस्टर कितना डिस्टर्ब होगा अपने पैसे के लिए कि उसको 10:30 बजे अगर रात को नींद नहीं आ रही है, कुछ नहीं हो पा रहा. द लीस्ट आई कैन डू, देखो आई वी कांट हेल्प इट, बट द ओनली थिंग आई कैन डू इज आई कैन स्पीक टू हिम एंड उसको मैं इतना हेल्प कर देता हूँ कि हाँ यार आप वी आर लुकिंग आफ्टर इट, द मनी विल कम बैक, हो जाएगा. तो आई थॉट कि दिस इज अ कॉल ऑफ सम ऑफ मनी ऑफ माई फ्रैंकलिन कस्टमर तो उसका होगा. बट देन ही पिक द फीस सेड नहीं, ये मैं उनके साथ बैठा हुआ हूँ, ऐसे ऐसे आपने शायद उनको फोन किया था, इनके हस्बैंड का इन्वेस्टमेंट है और उनकी अभी सेकंड सर्जरी हुई है एंड ही नीड्स द फंड, तो उनको फंड दिला सकते. तो आई सेड लुक 3 साल अभी पूरे नहीं हुए हैं बट पॉइंट इज कि 1,35,000 रुपये इन्वेस्टेड है, शी कैन काउंट ऑन दिस मनी, इट विल कम बैक इन 21 के अंदर पैसा वापस आएगा. सो दैट गेव अ कॉन्फिडेंस कि हाँ मैं बोलते यार जब भी है इनको काउंट कर लेना, नाउ आई एम टेलिंग शी विल आंसर योर फोन कॉल एंड शी विल डू दैट. सो पॉइंट इज व्हेनेवर वी आर मेकिंग नॉमिनी, कोशिश तो हम आज की डेट में करते हैं कि हम ज्वाइंट एप्लीकेशन करें बट ज्वाइंट नहीं होता, तो एटलीस्ट नॉमिनी का कॉन्टैक्ट डिटेल रखिए कि बाई चांस कभी उसको हमको रीच करना पड़ जाए तो वी शुड बी एबल टू रीच. दीज आर द टू शॉर्ट स्टोरीज विच आई वॉन्ट टू डू. थैंक यू. Very nice, Pankaj ji. As usual, very recently Pankaj ji took a session on documentation. किस तरीके से documentation इतने important हो सकते हैं हमारे advisory business में और documentation के साथ हम लोग clients को किस तरीके से help कर सकते हैं, which was an amazing session. So I hope to have more and more learning from Pankaj ji in the coming days. Thank you, Pankaj ji. As usual. Next is Deepak Khandelwal from Jaipur. दीपक जी एक बार आज शायद. हेलो, गुड इवनिंग कनक सर, आर यू ऑडिबल टू मी? ठीक है, थैंक यू सर. सबसे पहले तो आपने जो ये सेशन रखा है ये बहुत अच्छा है फॉर लर्निंग, फॉर एवरीबॉडी लर्निंग, दिस इज ए गुड सेशन. बेसिकली आई वाज फॉर माय बिजनेस मैन फैमिली. 2009 के अंदर मैंने म्यूचुअल फंड का बिजनेस ज्वाइन किया था, उसके पहले मैं बिजनेस में था बट फाइनेंस मुझे एक फेवरेट सब्जेक्ट था. तो बीच बीच में कभी मुझे लगता था यार कुछ स्टील के अलावा मुझे कुछ फाइनेंस से रिलेटेड भी काम करना चाहिए, कुछ डिफरेंट हो जिसमें मुझे पब्लिक से, मुझे शौक था कि मेरे लोगों से मुझे मिलने का शौक था कि मैं लोगों से मिलूं और उनसे गैदरिंग करूं. ठीक है, तो उसके बाद 2009 में मैंने ARN लिया. शुरू में काफ़ी मैंने मेहनत भी करी है बट जो मेरा ब्रेकआउट हुआ है वो हुआ 2010 में, जब मैं HDFC म्यूचुअल फंड में गया हुआ था. तो वहाँ पर मुझे एक मेरे एक नोन मिले, ठीक है, अननोन आदमी थे, नोन तो मतलब अननोन ही थे, बाद में नोन हो गए. उन्होंने मुझे एक रेफरेंस नंबर दिया किसी का मोबाइल नंबर, तो उन्होंने कहा आप इनसे बात करना. देखिए अपॉर्चुनिटी कैसे आती है और कैसे कैश करी जाती है, ये सबसे बड़ा एग्जाम्पल है. तो मैंने वो अपॉर्चुनिटी ली, मैंने फ़ोन कर लिया उनको. तो वो एक बहुत अच्छे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में एक ऑफिसर थे, ठीक है, उन्होंने मुझे बुलाया, बोले आप कल आइए ऑफिस. सर मैं गया, उन्होंने सेकंड डे मुझे 52,000 की SIPs दे दी. 2010 में 52,000 वाज अ ग्रेट और शुरू के अंदर अच्छा अमाउंट था, मैं खुश हो गया. मैंने उनकी कर दी सर. 6 महीने बाद में उन्होंने कहा आप हमारे जो बड़े ऑफिसर हैं DGM, आप उनसे मिलिए. मैंने कहा ठीक है, क्योंकि मेरे को शुरू से ऑलरेडी जो भी मुझे अपॉर्चुनिटी मिली मैं उसे छोड़ूंगा नहीं, मेरी हॉबी भी थी और मुझे अच्छा लगता था. सर उसके उनके जो ऑफिसर है उनसे मैं मिला, ही वॉज अ DGM, डेप्यूटी GM इन रिको जयपुर, ठीक है ना. उनसे मिला सर, आवाज आ रही सर, ठीक है. तो जब उनसे मिला तो उन्होंने उनका जब मैंने कॉर्पस देखा तो उनका कॉर्पस काफी कुछ अनऑर्गेनाइज था, एकदम अनऑर्गेनाइज था. सर आपकी फोटो मुझे दिख रही है, कनक सर आपकी फोटो दिख रही है, बोली आपकी दिख रही है अभी, ठीक है. हाँ ठीक है, मुझे उनका
पूरा पोर्टफोलियो अनऑर्गेनाइज था, काफी लंबा थोड़ा पोर्टफोलियो था लेकिन अनऑर्गेनाइज था। तो शुरू के 3-4 महीने तो मैंने उनका पोर्टफोलियो ऑर्गेनाइज किया, ठीक है ना, और मैं तब तक मुझे कुछ इन्वेस्टमेंट नहीं मिला। वो मेरी सर्विस से इतना खुश हुए, उसके बाद में रेगुलर मुझे इन्वेस्टमेंट चालू हुआ। सर आज उनके ऑफिस में 75% स्टाफ मेरे साथ में है। वो 2016 में रिटायर हो चुके अपने ऑफिस से, रिटायर हुए, उनका 1-2 करोड़ कॉर्पस मेरे पास में है। और उनकी ऑफिस की कंडीशन ये है कि जो भी कोई अगर वहाँ से रिटायर होता है तो पहले मेरा नंबर वहाँ जाता है, ठीक है ना। और आप सबसे बड़ा बात है 2010 के अंदर मैंने उस क्लाइंट से फीस लेना चालू कर दिया कि सर मैं फीस लूंगा। मतलब 2010 में 1% फीस लेना सर बहुत बड़ी बात थी, उस सबको फीस थी भी नहीं, मेरा भी कोई बहुत अच्छा नहीं था, बट मैंने फीस लेना चालू कर दिया, ठीक है ना। आज उनके ऑफिस के थ्रू कम से कम 25 करोड़ का मेरे पास एयू है, ठीक है ना। और जो भी 2009 से वहाँ पे क्लाइंट है मेरे, वो आज तक मेरे साथ में है। जो मैं अगर उनको पोर्टफोलियो देता हूँ, वो लोग वो लेते हैं, कोई चेक नहीं करता है। Yes. सब इतना ट्रस्ट करते हैं कि जो मैंने दे दिया वो ले लिया सर। तो बिग एसेट मुझे ये मेरे लिए, और सबसे बड़ी बिग एसेट सर इसमें है कि मेरे क्लाइंट ने अपार्ट फ्रॉम दैट डिपार्टमेंट मेरा नाम अपने बिल में लिख रखा है, कि अगर बिल में कि अगर उनके कुछ हो गया तो मेरा नाम और मेरे बेटे का नाम लिख रहा कि मेरे और मेरे वाइफ की कुछ हो गया तो कॉन्टेक्ट टू दीपक खंडेलवाल फॉर एनीथिंग। सबसे बड़ा अचीवमेंट मेरे लिए सर ये रहा, ठीक है ना। इस 10-12 साल की जर्नी में मैंने एक चीज सीखी कि हमारा काम क्या है, हमारा काम रिटर्न नहीं, हमारा काम है क्लाइंट को मैनेज करना, कि हमको क्लाइंट को कैसे मैनेज करना चाहिए। सर आज मेरी कंडीशन ये है कि अगर मेरे पास में जो भी फोन आता है 80% चांस होता है कि मैं सोच रहा हूँ फोन किस लिए आया हुआ, और 100% वही निकलता सर। ये क्लाइंट मैनेजर सर मैंने सीखा है, ठीक है ना। और 99% जो मेरे कस्टमर डे वन से थे वो आज ही मेरे साथ में सर, कोई मुझे छोड़ के नहीं गया। बहुत बढ़िया, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। और मेरे जितने लोग जितने फ्रेंड्स हैं जो इस ग्रुप में हैं, उन सबसे मैं ये बोलूंगा कि आप अपने बिजनेस में अगर सर्विस अच्छी देंगे, ऑनेस्टी रखेंगे, फॉलो अप रखेंगे, ट्रस्ट रखेंगे, तो बिजनेस ये बिजनेस बहुत अच्छा है, इसमें कोई कमी नहीं है। सबसे बड़ी बात है MFRT में आया था सर 2017 में, तब मैंने आपके यहाँ सर लीगेसी सुना था कि लीगेसी इज वेरी मस्ट, ठीक है सर। मेरा बेटा DU में ग्रेजुएशन कर रहा था, he was doing actuaries, तब 2018 में उसका मूड हुआ मेरा बिजनेस ज्वाइन करने का। तब मुझे लगा भी रहा था मैं इतना बिजनेस करता रहा हूँ MFRT में जाके आके लगा ये किसके लिए कर रहा हूँ, कॉर्पस क्यों बढ़ा रहा हूँ। सर आज माई सन इज ए CFP, he has joined my business also, और मेरा 90% काम सर पूरा ऑनलाइन हो चुका है सर, ठीक है। और अगर सर मेहनत करेंगे, ये इंडस्ट्री इतनी अच्छी है, म्यूचुअल फंड का बिजनेस इतना ज्यादा बढ़ेगा यहाँ पर, कोई सा भी फाइनेंशियल प्लानिंग का कि हमारे यू में ऐसे 2-3 साल में डबल ट्रिपल जो आज चाहिए वो होगा, जितनी भी आपकी ख्वाहिश है वो सारी सर यहाँ से पूरी हो सकती है। लॉकडाउन में जो फ्रैंकलिन का क्राइसिस हुआ था उससे सर मैंने ये लेसन लिया कि काफी, हालांकि मेरे भी कई क्लाइंट्स के उसके अंदर पैसे अटके थे, ठीक है, लेकिन मैंने ये माना कि अगर हमारी इंडस्ट्री को यहाँ से डबल ट्रिपल 4 times होना है तो फ्रैंकलिन के ऐसे इवेंट से सर हमें कुछ लेसन मिलेगा, उतनी इंडस्ट्री स्ट्रांग होगी सर, और डेट फंड्स भी डेट और अच्छे होंगे सर। बहुत बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस दीपक जी, बहुत अच्छा इनसाइट आपने शेयर किया है। अभी एक और लास्ट में चेतन जैन रहेंगे, लेकिन उनसे पहले मैं एक चीज कहना चाहूंगा कि किसी ने कहा है ना कि सेल्समैन तो वो होता है जो गंजों को भी कंघी बेच आते हैं या एस्किमोस को भी एक बर्फ आइसक्रीम बेच आते हैं, पर मेरा ये कहना है वाई वी शुड सेल अ कॉम्ब टू अ पर्सन हु इज विदाउट हेयर, और वाई वी शुड सेल अ स्नो और अ स्नोबॉल टू अ पर्सन हु इज एन एस्किमो। There are so many people जिनको actually कंघी की आवश्यकता है, there are so many people जिनको actually आइस की आवश्यकता है। पहले हम लोगों को उन लोगों को cater कर देना चाहिए जो लोग आपको call कर रहे हैं, जो आपके संपर्क में हैं, people who are around you, और जिन्हें आपके product की आवश्यकता है, reach out to these people so that you can actually serve them, और उनको करने के बाद में next is the level जो आपके आसपास में है, जो लोग थोड़े postponed कर रहे थे उनको करें। मोस्ट ऑफ द टाइम हम लोग ऐसे लोगों को ही अचीव नहीं करते हैं जिनको सबसे ज्यादा जरूरत है हमारे सर्विसेज की, हमारे प्रोडक्ट की। तो आई थिंक सबसे पहले हमें ये आइडेंटिफाई कर लेना चाहिए कि किन लोगों को सबसे ज्यादा जरूरत है, एटलीस्ट गिव टू देम, एंड देन कुछ लोगों के शायद कुछ ऑब्जेक्शंस हैं या व्हाटएवर उनके पास जाएं।
कुछ लोग जो बहुत डिफिकल्ट हैं या नहीं करेंगे या फिर उनको बहुत समझाना पड़ेगा, मे बी वी कैन डू देम फॉर लेटर बिकॉज अभी टाइम इज शॉर्ट, एंड एटलीस्ट रीच आउट एंड गो टू दोस पीपल जिनको ज्यादा जरूरत है और जो एक्चुअल में चाहते हैं कि उनको मिल जाए. ठीक है, नेक्स्ट इज चेतन. Yeah, good evening everyone. Yeah, so I would like to share something which I practice and which I feel is has helped me a lot in most of the times. जहाँ पे है ना ऐसा, well, did see basically what I have seen. I was with ICICI for 12 years and उसके बाद मेरे पिछले 2 साल में ये start किया अपना. तो मैंने जो एक्सपीरियंस किया है कि जब भी मार्केट में अपॉर्चुनिटी है, जब मार्केट हैज टेकन अ करेक्शन और देयर इज एन अपॉर्चुनिटी, क्लाइंट के पास हमेशा तंगी होगी, कुछ ना कुछ रिक्वायरमेंट होगा एंड ही मे मोस्ट ऑफ टाइम वी विल नॉट गेट अ मनी एंड दैट इज एन अपॉर्चुनिटी लॉस्ट फॉर अस. एंड क्या होता है, हमारा जो भी बिजनेस है एंड ऑफ द डे वी हैव टू शो सम कलरफुल पिक्चर ऑन द पोर्टफोलियो स्टेटमेंट से दैट क्लाइंट देखेगा लगेगा हाँ इसने कुछ बेहतर किया है मार्केट से. तो इन द लॉन्ग टर्म whatever service we give, that is okay. Today people are there, people are giving services, that is there. But apart from that, on the paper, if we see an additional 2-4% or we see a lesser degrowth than market, then we can always show, sir, ye market to 20% gira, aapka portfolio se 5% gira hai. So somewhere we are protected. So what I basically do is, if a client is giving me, let's say 100 rupees for SIP, I do 70 rupees in whatever equity, 4-5 funds, and 30 rupees I do in लिक्विड और अल्ट्रा शॉर्ट टर्म और लो रिस्क फंड इन द सेम फंड्स. सो इसमें क्या होता है, दो चीज मुझे फायदा होता है. जब भी क्लाइंट इमरजेंसी में मांगता है, कभी भी ऐसा कुछ रिक्वायरमेंट आ गया है, तो आई कैन ऑलवेज यूज लिक्विड फंड टू लिक्विडेट एंड ही विल नॉट डिस्टर्ब इक्विटी फंड. और इज व्हेनेवर ही हैज व्हेनेवर देयर इज एन अपॉर्चुनिटी एंड वी आस्क मनी, इफ ही से ही डोंट हैव बट वी हैव द 30% व्हिच इज देयर इन अ डेट फंड वेयर वी कैन इजीली स्विच. बिकॉज़ जैसे फॉर एग्जांपल मैंने एक एक्सिस फंड दे दिया, एक्सिस फोकस टू एक्सिस अल्ट्रा शॉर्ट टर्म में डाल देता कि एक उस एक ही दिन में वी कैन स्विच आउट एंड यू नो इट कैन गेट डाइवर्टेड टू यू नो डेट टू इक्विटी. सो वी कैन टेक एडवांटेज. आई जस्ट टेल यू अबाउट माय एक्सपीरियंस इन लास्ट 3 months. सो देयर वर फ्यू कस्टमर्स जिनका इन्वेस्टमेंट काफी लंबा है, बिकॉज ऑफ दिस स्ट्रेटेजी आज उनका पोर्टफोलियो, आई वॉज डिस्कसिंग टू 4 क्लाइंट ऑन द रिव्यू टूडे, उनका पोर्टफोलियो इज लेस देन -5%, इट समवेयर इज 2%, किसी का 2.5 है, किसी का 4 है. बिकॉज ऑफ दिस स्ट्रेटेजी जब मार्केट करेक्ट हुआ था, when market started below 33-34, I started switching some money and I switched till about 26,000 का Sensex level. So now when market has bounced back to 34, उनका portfolio is less than 5% negative or probably 5-6% somewhere. So what has helped is we have a picture, sir, देखिए market अभी भी 30% या 25% negative है, but हमने इतना recover कर दिया. Now we have done this without asking even fresh money, right? So which has helped the client. So इसमें क्या होता है, client का confidence बढ़ता है. अगर अभी इस moment में क्या हुआ, I don't have to ask fresh money because there are lockdowns, there are and मेरा client base ज़्यादा business segment से है, तो काफी सारे business अभी तो shutdown थे, तो people will have lot of commitment, salary देना है, भाड़ा देना है, rent देना है, so they may not have enough liquidity. So knowing that this has helped me this, and I think this was my experience of so many years saying that. मैंने पर्सनली अपने लिए भी ये देखा है कि जब भी मार्केट अपॉर्चुनिटी है मेरे पास भी नहीं रहता है पैसा. तो देन आई रियलाइज दिस, व्हेन आई रियलाइज दिस, जब मैं फायदा नहीं उठा सकता हूँ तो क्लाइंट को कैसे फायदा करूंगा. तो देन आई स्टार्टेड दिस स्ट्रेटजी फॉर माई सेल्फ एंड आई स्टार्टेड डूइंग फॉर मोस्ट ऑफ माई क्लाइंट एंड आई हैव सीन दैट इट इज अ फैंटास्टिक वे ऑफ डूइंग इट. बिकॉज इसमें दो चीजें, कभी भी क्लाइंट को इमरजेंसी आएगा, यू विड्रॉ इट, नेक्स्ट डे मॉर्निंग मनी इज इन अकाउंट ऑफ द क्लाइंट, सो क्लाइंट फील हैप्पी, मैंने आज मांगा कल पैसा आ गया. तो दैट इज वन थिंग. एंड यू डोंट, यू आर नॉट गिविंग रीजन मार्केट डाउन है सर, अभी छोड़ दीजिए, लॉक इन है, ये सब रीजन नहीं दे रहे. बिकॉज जब क्लाइंट को पैसे की जरूरत है और आप नेक्स्ट डे उसके अकाउंट में क्रेडिट कर रहे हो, तो क्लाइंट वापस देने में कभी हिचकिचाए नहीं, he will not hesitate to give you that. This is very good and asset allocation may be help हो रहा है अपने आप इसके लिए. So I think whenever you need to do it, I wanted to share. Very good. बहुत बढ़िया, very good, very good. Good, good. Thank you, Chetan, for sharing such a valuable insight. And I think liquid mein SIPs or debt fund mein SIPs should be a part of your asset allocation. And that is very, very important. So, theek hai, samay thoda kam ho gaya hai. Last is, I think, Vijay Mishra ji.
I think aisa aaj anand aa raha hai and we all are enjoying the session so much that we can continue for some more time. But next is Vijay, last for the day. Vijay Mishra. Yes. Yes, sir. Am I audible? Yes, yes, yes. But, sir, mera koi story nahi hai. It is considered as a closing statement for all these 4 days training. Main personally aapko thank you karna chah raha hu. Reason is what? कि जो आपके सेशन चल रहे थे आज मॉर्निंग में मैं उससे इंस्पायर होके कॉल पे फिजिकली चला गया हूँ और वहां से जिस समय अभी बाय मिस्टेक शायद वो कनेक्ट हो गई थी कॉल आपकी शुरू में जब आपने सेशन शुरू किया था और उसी समय उस क्लाइंट का फोन आ गया जिसके कारण मेरा 50% लाइफ टाइम कोच का फीस कंपनसेट हो गया है और तो एंड इट वाज रियल जोक्स अपार्ट मगर ये आपका इंस्पिरेशन था जो 2-3 दिन से खासकर स्पेशली जो एनएलपी आपने कल बताया था तो उसका खैर मैं पूरा यूज तो नहीं कर पाया बिकॉज इट इज वेरी डिफिकल्ट टू इम्प्लीमेंट एवरीथिंग एकदम इमीडिएटली तो करना बड़ा मुश्किल हो जाता है बट somehow it was there and thank you so much and thank you all the participant of this group and ये बहुत अच्छा opportunity रहा जैन साहब की तरफ से कि हम एक साथ आए और इतनी सारी चीजों को learn किया thank you कनक जी thank you so much that's all चलो thank you so much विजय जी and I think that is really really good और हम सब ने अभी बहुत कुछ learn किया है और this is just the beginning and I am sure that हर session में हम लोग कुछ ना कुछ learn करेंगे So I think most of the people in this group are either volatility coaches or FFF pro members. So kuch log jo logo ne sirf selling skills ka kiya hai session, I can recommend you that be a part of that tribe. Abhi volatility coach nahi to at least aap FFF pro member zarur bane, jude rahe. Hum logon ko kahin na kahin fayda ho jayega because learning ka koi vikalp nahi hota hai. There is no other alternative for learning. And again, using certain things, certain technology, certain tools, आप लोग कहीं ना कहीं कोई ना कोई तरीके से उसे खुद बनाएंगे, help करेंगे. But again, if it is readily available, just use it and learn from each other. And I think हम लोग सब एक दूसरे के कोई competitors नहीं हैं, okay? We can complement each other. Not only अगर एक शहर में रहते हैं ना, तो भी हम लोग competitors नहीं हो सकते हैं. Rather, we all can only complement each other and we can grow. ऐसे ही the number of advisors all across the country is very very less. So selling skill से ज्यादा सबसे ज्यादा important चीज है skill to reach out people and just give them whatever they want. Actually आज का जो समय है ऐसा time है कि when people are actually looking for something जहाँ पे उन लोगों को चाहिए चीजें वो लोग कर सकें and अपने भविष्य को सुनहरा बना सके. I think that is what they all are looking for. Okay. So thank you very much. Yes, Kayu, I will share and once again information how to change. Achha, what are you telling, Vishwanathan? Can any one of you give information about how to change for our service part? Change of our service part means? Okay, I will get connected. I think if anybody has understood the question, you can just answer in the group also, Mr. Vishwanathan. So I have another class to start very soon. So thank you so much. Thank you very much for each one of us for sharing all the pearls. Okay. And they are all recorded and we will share it with all of you so that we can. Or very recently in the month of July, we are coming up with the Economic Times magazine wherein her volatility coach ki hum log client ki ek story ko share karenge jahan pe aapke clients ne kis tarike se planning karke aapke sang kaam karke they have achieved something they have achieved a success they have done good in their life so that is the next thing which we will be coming I think uske liye this preparatory thing was very very nice and good to have all of you on board thank you so much welcome bye bye